Is our fifth lecture, and we are going to discuss topic number 5, relief and remedies under numerous corporate laws. Here we are going to discuss compounding of office, mediation and conciliation, and settlement proceedings under SEBI. When we are talking about relief and remedies under corporate law, we are going to discuss two things. First one, remedies under company law and remedies under FEMA. Mukta is saying that we have second lecture at 11 today. Okay, so I will close the lecture around 10:50. So you will be able to join the second lecture also. Before starting the discussion on this topic number 5, let us check out the weightage of this topic in earlier paper. Check out in June 2019 paper, this particular topic number 5, relief and remedies, which is directly related to our topic number 4, the regulatory action, got weightage of around 16 marks. Question number 2A and 2A. So in optional question, there were two cases on reliefs and remedies. And in question 3 and 3A, again, relief and remedy related question was there. Now bifurcating this particular topic as exclusive topic number 5 type of question is somewhat difficult, because many of the points in this particular part, relief, are directly related to adjudication, prosecution, offenses and penalties part. So it might be possible that some part related to relief and remedies is classified as adjudication and prosecution as per this particular sorting of question topic wise scanner type of logic. But still, topic 4 and 5 should be learned in combined manner to get the idea. Anupam Verma is saying voice is not proper. Mr. Anupam, are you getting it correctly right now? Hello. Now, for second paper on the same topic, December paper, again, you have question 2A, question 1, 3 and 6 based on relief and remedies. Again, the weightage is of what? 17 marks. So in first paper, it was for 16 marks, and for this paper, this is for 17 marks. So if topic number 5 is concerned, now this is the weightage, 16 marks in first attempt, 17 marks in second attempt, altogether on an average 16.5 marks. And for that particular part, you have to read 41 pages. Now in these 41 pages, some part is not directly related or relevant for your exam point of view. So we are going to mark up the module also for the sake of finding out the important part from topic number 5. And the page wise analysis suggests that here for topic number 5, per page weightage is of around 40.4 marks. So technically this is not ranked in first to 4, but this is the fifth topic that is relevant for your paper. So let us go to the topic itself. In last lecture, we discussed the initial part of this topic, the procedure of compounding, and we are going to have repetition or revision sort of that kind of provisions again under this act. So let us start the part of reliefs and remedies under corporate laws. So when the relief and remedies are concerned, you should start with the original part, that in general, good governance means to comply all the provisions of law and regulation applicable for corporates. So we are aware of what governance, and good governance means following all the letters of law
the sections of law as well as rules as per the prescribed part in the act and the rules, and the non-compliance will result into penalties or penalties with imprisonment. Last time we discussed that there are two kinds of wrong, maybe civil wrong or criminal wrong. So depending on the type of matter involved, either it might be civil wrong or criminal wrong. In criminal also you can have penalties, and you have penalties with imprisonment, and you have to pay fines also. The corporate offenses are classified into civil and criminal, and they are also classified as compoundable and non-compoundable. In last lecture we discussed these things. The compounding of offense is a short-term method to avoid litigation. We already seen that if you are going to follow the traditional system of litigation and getting the remedy from the adjudicating authority, that will be time consuming as well as that will be costly affair for the company. Similarly, in every adjudicating authority's order, normally followed by appeal or a second appeal, so that will take too much time. So in case of prosecution of offense in a criminal court, the accused has to appear before the magistrate at every hearing through an advocate. That is the classic principle of criminal procedure code, that when you have conducted a wrong of criminal nature, you have to appear before the magistrate for every hearing through an advocate. The court proceedings are time consuming and expensive. However, in case of compounding, the accused need not appear personally and can be discharged on payment of composition fees, which can be more than the maximum fine leviable under the provision. From this part of now, our story starts. That we are talking about what there is no need to appear personally. First one, that is the advantage. And second one, you can be discharged on payment of composition fee. So the chances of imprisonment are now next to nil, because if you are able to pay composition fees, that particular matter will be dropped. But which can't be more than the maximum fine leviable. So that is the additional advantage. Whatever you are going to pay as the fine under the section, under composition also, you have to pay the same thing. We are going to discuss this part in detail at a later point. What are the actual advantages of the scheme of compounding? The simple logic is compounding will help us for saving our time and money. So let us go to the next part. Now, the Companies Act attempts to modernize the companies in India which are owned and operated by Indians in the sync with the practice across the world. In the same spirit, Companies Act 2013 makes it possible for parties in a dispute before government administrators like quasi-judicial authorities like NCLTs, as well as administrative authorities like regional director, register of company, other tribunals, NCLAT, to request the dispute to refer to mediation and conciliation. So this is the new part, that as per earlier company law, it was not possible to go for mediation. Now you can go for such extra court, outside court settlement type of mechanism. So you have mediation, conciliation, as well as you have chance to compound your offense. So indirectly, this is nothing but decriminalizing the offenses under the Companies Act. The process of mediation and conciliation is to be conducted before the experts empaneled with mediation and conciliation panel under 2013. So we have a separate body of mediation and conciliation, where experts are there who are going to resolve the disputes of corporates and the administrative authority in mutual way. Section 442 of the Act provides that government is required to maintain the panel of experts called as mediation and conciliation panel. The panel is for mediation between parties during the pendency of any proceedings before the central government, NCLT or NCLAT. So these are what the additional mechanisms available for corporates. Now, let us go for what compounding.
companies are expected to comply the laws governing them and made applicable to them. So in this context, the compliance of companies law, FEMA, SEBI and other securities law are of significant nature. And when there is a non-compliance or contravention, it is said as offense committed vis-a-vis a company said compliances and regulatory environment. So it is known that when the offense is committed, the accused is liable to be prosecuted as per the law, in respect of which the said offense has been committed. And while it is true that good corporate governance demands corporate citizens to comply with all the legal provisions, it may so happen for various reasons that there could be a lapse of compliance, especially considering the number of compliances required. So now this is the typical case of Indian compliances scenario, because instead of a single regulator, we have multiple regulators simultaneously checking out whether the laws are properly followed or not. If you are a listed company, then it is a regular administrative and management task to comply with the provision of the law. मतलब जिंदा जितना धंधा करने के लिए हमें मेहनत करनी पड़ती है, लगभग उतनी मेहनत हमें ये लॉ के कंप्लायंस में करनी पड़ती है. बट अ प्रॉब्लम इज वंस यू आर कमिटिंग एन ऑफेंस, देर विल बी ऑलवेज पेनल्टी एंड पनिशमेंट. तो पूरे लॉ भी फॉलो करने हैं, अगर वो सही तरीके से फॉलो नहीं किए तो पेनल्टी एंड पनिशमेंट भी होने का चांस है. दैट्स वाई द न्यू कंपनी एक्ट and the scheme, various schemes of government and provisions for ease of doing business now intend that the original efforts of the corporates for compliance should be reduced to some extent and they should concentrate on business only. So compounding is the integral part of corporate law, as well as the mediation and conciliation is also there. Let us check out the next part. Now we discussed this part in last lecture, that compounding is not defined under either Companies Act as well as FEMA or as well as under SEBI's Act. By looking into provisions of corporate laws, which contains the provisions of compounding, it will be noted that compounding is an admission of guilt either voluntarily or on the receipt of notice of default or initiation of prosecution. Now let us check out, these are the two different types where you can have the compounding. Certain provisions are meant for compounding where admission of guilt either voluntarily or on receipt of notice of default or initiation of prosecution. So there are three different scenarios where you can go for compounding. Mr. Mantri, are you able to hear now? Okay. So ye teen tarike hai jab ye compounding ke liye ja sakte hai. Pehla voluntarily, second hai on receipt of notice of default, and third initiation of prosecution. पहला पार्टी खुद वॉलेंटरली जा रहा है और बोल रहा है कि मैंने जो ऑफेंस किया है उसको कंपाउंड करो. इन सेकंड केस द अथॉरिटीज आर सेंडिंग हिम द नोटिस फॉर नॉन कंप्लायंस ऑफ अ पर्टिकुलर प्रोविजन ऑफ लॉ एंड ही इज गोइंग फॉर कंपाउंडिंग एंड लास्टली द प्रोसिक्यूशन हैज बीन स्टार्टेड एंड द पार्टी इज गोइंग फॉर कंपाउंडिंग. इनडायरेक्टली इट मीन्स for all these three levels or steps you can go for compounding. To aap apne aap bhi ja sakte ho, notice aane par ja sakte ho aur case hone par bhi ja sakte ho. Indirectly har time compounding ka rasta aapke liye khula hai. So defaulters agree to pay penalty which may be ordered by the compounding authority to be paid. Common sense se compounding fees dena hai aur ye mamla khatam karna hai. Thus it can be said that the compounding is essentially a compromise or arrangement between the administrator and the enactment and a person committing the offense. Compounding crime consists of receipt of some consideration termed as compounding fees in the return for an act not to prosecute the one who has committed an offense. Now this is a settled principle of criminal law, jisme jo accused hota hai
वो खुद आपके कंपेंसेशन की बात नहीं कर सकता इनडायरेक्टली. द पावर ऑफ कंपाउंडिंग द ऑफेंस इज एट द डिस्क्रिशन ऑफ द विक्टिम. तो जिसका नुकसान है हुआ है वो आदमी सोचता है कि मैं कंपाउंडिंग करूँ या ना करूँ, और अगर करूँ तो कैसे करूँ. बट एज कंपाउंडिंग प्रोविजंस आर देयर इन लॉ इटसेल्फ, नाउ देयर इज नो नीड टू डिस्कस इट विद द विक्टिम. द अथॉरिटीज विल डिसाइड हाउ मच शुड बी पेड एज कंपेंसेशन फी. The perpetrator of offense can't demand for compound of the offense under criminal law, but in corporate law, compounding is at the discretion of the offender or the offending company. So that is the basic difference. Criminal procedure code में अगर आप किसी का खून कर देते हो या आप किसी को लूटते हो, compounding होने का chance है जब सामने वाला उससे ready हो. Indirectly ऐसा कहाँ पे नहीं होने का chance. Corporate laws में यहाँ पे party खुद जाके बोलेगा कि मेरा compounding करो. Now, this is a typical case what we discussed. This is important for your paper, that what are the advantages of compounding. So let us check one by one. So while compounding is done, the prosecution is converted into fine, that is condonation of prosecution by imposing the penalty. So jo aapka case chalne wala tha, common sense hai, aapko case nahi chalega, aapko wahan pe penalty bharni padegi. It enables the offender company and the director or the officer in default to avail peace and an honorable discharge to avoid the cumbersome trial. Ye case ka sab problem dur ho gaya. Now the real point is, the important benefits are point number 2 and point number 4. Now when we are talking about important benefits of compounding, common sense suggests the first one will be always buying the peace of mind. Dimag ka tension chala jayega kyunki ye case hi aapka cancel ho chuka hai. But the real part is the second one, that compounding amount shall not be treated as fine for the purpose of part 1 of schedule 5 of Companies Act. Now this is very much crucial. Humne ye kabhi schedule 1 padha hai? Have you gone through this particular schedule 1 schedule 5 of Companies Act? Very good. Schedule 5 jo hai, हमें मालूम है अपॉइंटमेंट ऑफ मैनेजिंग एंड होल टाइम डायरेक्टर के लिए है, जिसे बोला जाता है जो मैनेजरियल रेम्यूनरेशन के लिए. अशिता गोयल, इट इज नॉट एक्सक्लूसिवली फॉर मैनेजरियल रेम्यूनरेशन, इट हैज बोथ टाइप ऑफ प्रोविजन. पहले वो क्वालिफिकेशन डिसक्वालिफिकेशन बोलता है मैनेजरियल पर्सोनल के अपॉइंटमेंट के टाइम पे, और बाद में उनका रेम्यूनरेशन भी बोलता है. सो द फर्स्ट पार्ट ऑफ शेड्यूल 5 सजेस्ट, no person shall be liable for appointment as managing director or whole time director of the company unless he satisfies the following condition. So, ye schedule 5 remuneration ki baat nahi kar raha hai shuruaat mein, ye qualification ki baat kar raha hai. Namely, he had not been sentenced to imprisonment for any period, or bola hai to a fine exceeding 1000 rupees for conviction of offense under different enactments. वहाँ पे एक लंबी लिस्ट दी है कि अगर जिस आदमी को आप मैनेजर एमडी फुल टाइम डायरेक्टर अपॉइंट करना चाहते हो, उस आदमी को सजा नहीं होनी चाहिए और 1000 रुपए से ऊपर का फाइन नहीं लगना चाहिए अंडर वेरियस एक्ट. वहाँ पे वो लिस्ट है कंपनी एक्ट में, सेबी में, स्टैम्प एक्ट में, तो ये अलग अलग एक्ट में अगर आपको 1000 रुपए से ज्यादा फाइन होता है तो प्रॉब्लम आएगा, आप एमडी नहीं बन सकते. नाउ द रियल बेनिफिट ऑफ कंपाउंडिंग इज, we have seen that compounding shall not be treated as a fine for the purpose of schedule 5. So agar humne compounding mein bhale 5 crore rupaye bhare ho, to 5 crore rupaye ye wale schedule 5 mein nahi aayenge. Iska matlab hai ye party abhi bhi md ya director ya whole time director ban sakta hai. Now whether this can be taken as the real advantage of compounding or not, what do you think? कि अगर हमने कंपाउंडिंग नहीं किया होता, हमने केस ही चलने दिया होता और हमको 2000 रुपए का फाइन होता, ये 2000 की छोटी रकम भी हमें डिबार कर देगी अपॉइंटमेंट होने के लिए. मगर अगर हमने वो फाइन भरने के बजाय कंपाउंडिंग समझ के भरा, तो इनडायरेक्टली हमें ये फायदा होगा कि टेक्निकली क्या नहीं माना जाएगा, डिफॉल्ट नहीं माना जाएगा. सो दैट इज द बेनिफिट. मुग्धा इज सेइंग, सर प्लीज एक्सप्लेन अगेन दिस पॉइंट. मुग्धा, do you know the qualifications and disqualifications for becoming a director are there in company law? ये तुमको मालूम है.
Very good. Now, other than being director, when you wish to be MD or whole-time director, Schedule 5 suggests specifically that certain additional disqualifications are there for being the पर्सन इंचार्ज. पॉइंट समझ आ रहा है? ये पर्सन इंचार्ज समझ के कंपनी का जो जो होल टाइम डायरेक्टर MD बड़ी पोस्ट पे बैठने वाला आदमी है, उसको एक अलग रेगुलेशन दिया है. मतलब उनको डायरेक्टर वाले तो एप्लीकेबल होंगे ही, और साथ में ये भी एप्लीकेबल होंगे. तो यहाँ पे ये बोला गया है कि जिस आदमी को 1,000 रुपए से ज्यादा का फाइन हुआ है, तो ये आदमी क्या नहीं हो सकता? MD नहीं हो सकता. तो अगर समझो एक्साइज एक्ट में पहले जमाने में या फेमा में, ये उसको 1,000 रुपए के ऊपर का अगर फाइन होता है, तो वो आदमी दीबारी हो जाएगा, आगे चल के वो फिर से बन ही नहीं पाएगा. मुग्धा, आर यू गेटिंग द पॉइंट दैट इफ पर्सन इज चार्ज टू फाइन एक्सीडिंग 1,000 रुपीज अंडर डिफरेंट. मैंने वो ऑफेंस की लिस्ट नहीं लिखी है, वो हमें मालूम है, वो ये अलग अलग कॉरपोरेट लॉ है. तो सभी लॉ में आपको 1,000 से ऊपर का फाइन लगा तो आप MD नहीं बन सकते. तो इनडायरेक्टली आप ये फाइन के लिए प्रोसिक्यूशन में जाओ ही मत. इंस्टेड ऑफ गोइंग टू प्रोसिक्यूशन, आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट कर लो, कंपाउंड कर लो, ताकि तुम्हारा सीट वहां पे बरकरार रहे. हैव यू गॉट द पॉइंट दैट इफ यू हैव गॉन थ्रू द रूट ऑफ फाइन यू आर डिबार्ड, बट इफ यू हैव गॉन थ्रू कंपाउंडिंग नाउ नाउ देयर इज नो नीड. मंत्री पूछ रहा है व्हाई लाइक दैट, कॉमन सेंस है वो क्वेश्चन में ही आंसर है कि काफी टाइम पे ये फाइन और ये जो है ये टेक्निकल चीजों की वजह से लगता है. टेक्निकल चीजों की वजह से लगता है मतलब जिसमें पार्टी का फंसाने का या ऐसा कोई इंटेंशन नहीं होता, मगर वो गलती से उसका नॉन कंप्लायंस हो जाता है. और कंपनी लॉ के जो पुराने प्रोविजन थे वो पूरे प्रॉब्लमेटिक थे, तो लोगों को ये MD के लिए वो डिस्क्वालिफिकेशन बनता था. तो यहाँ पे हमने देखा दिस इज द एडिशनल एडवांटेज, सो द कंपनी शुड गो फॉर व्हाट, फॉर कंपाउंडिंग. चेक आउट द थर्ड वन. No need to appear before prosecution authorities, and it provides comfort to the individuals and corporate and person connected with it. ये हमने IPC या CRPC का देखा है, तो हमें मालूम है. वहाँ पे बोला गया है कि अगर आप पर केस हुई तो हर तारीख को आपको वो कोर्ट में हाजिरी देनी पड़ती है. तो भी कंपनी का डायरेक्टर समझो बैठा है पूना में, हाजिरी देने के लिए हर बार वो दिल्ली में जा रहा है, सो दैट विल हैम्पर द फंक्शनिंग ऑफ कंपनी. पॉइंट समझ आ रहा है कि डायरेक्टर को आपको खुद जाने की जरूरत नहीं. He may appear through his advocate when he is going for compounding. That is the advantage. And the next one is what the tax benefit. The amount paid as compounding fees under the law that can be claimed as tax deduction under income tax. Whether the penalty paid for contravention is not eligible. वो हमने वहाँ पे देखा होगा under income tax certain expenditures are allowed as expenditure and certain expenditures are not allowed as expenditures. तो अगर खर्चा समझ के एक चीज अप्रूव होती है तो आपकी प्रॉफिटेबिलिटी उतनी कम होती है, आपको टैक्स कम लगेगा. इनडायरेक्टली अगर ये पेनल्टी समझ के आप देते हो तो ये डिसअलाउड है, तो इनडायरेक्टली ये खर्चे का आपको कोई फायदा नहीं. सो द कंपाउंडिंग फीस कैन बी टेकन एज एज व्हाट ऑथोराइज्ड अमाउंट पेड, सो दैट इज सेकंड काइंड ऑफ एडवांटेज. नेक्स्ट वन इज इजी टू अंडरस्टैंड, स्पीडी डिस्पोजल ऑफ ऑफेंसेस एंड जस्टिस. एंड लास्ट वन, जुडिशियरी कैन डिवोट मोर टाइम एंड कॉन्सेंट्रेट ऑन सीरियस केसेस. मंत्री, ये और एक पीछे प्रॉब्लम जो था वो यहाँ पे सॉल्व किया है. अगर कॉरपोरेट के ऐसे 1,000 टाइप के छोटे छोटे प्रॉब्लम अगर रियल कोर्ट ऑफ लॉ लीगल सिस्टम के लोग देखते रहे, तो उनको जो बेसिक काम है वो करने को टाइम ही नहीं मिलेगा. ऑल दीज पावर्स आर नाउ वेस्टेड इन ईदर रीजनल डायरेक्टर और NCLT कंपाउंडिंग. तो कोर्ट का काम अपने आप में उसकी वजह से क्या हो गया? हल्का हो गया. सो दैट इज द एडवांटेज. सो व्हाट वी हैव सीन the basic part, what are the provisions related to compounding, the introduction and the advantages of compounding. So let us go for actual compounding. Abhi thoda speed mein karte hai kyunki ye humne last time padha hai. Section 441 of the Companies Act deals with the compounding of offence, and the section was amended in 2017 and 2019, further amendment to increase the threshold limits of compounding by the regional director from 5 lakh rupees to 25 लाख रुपीज. ये हमने देखा था 25 लाख तक का पावर, तो ये पहले जमाने में 5 लाख का था, अभी वो बढ़ा के 25 लाख किया. इट हैज बीन नोटेड दैट एज पर द अमेंडमेंट्स ब्रॉट रिसेंटली इन 2019, इट इज क्लियर दैट नॉट विथस्टैंडिंग एनीथिंग कंटेंट इन द कोड ऑफ CRPC, एनी ऑफेंस व्हिच इज पनिशेबल अंडर दिस एक्ट विद इम्प्रिजनमेंट ओनली, ये हमने देखा था, एंड विद इम्प्रिजनमेंट एंड ऑल्सो विद फाइन शैल नॉट बी कंपाउंडेबल.
मतलब ऐसे ऑफेंसेस जहाँ पे आपको जेल की सजा है और जेल की सजा और साथ में एंड बोला है फाइन भी है, तो ये कंपाउंड नहीं होंगे। इसका उल्टा मतलब हमने तीन चीजें देखी थी, फाइन ओनली, फाइन और इम्प्रिजनमेंट, फाइन और इम्प्रिजनमेंट और बोथ। तो ये सब और वाले जो लोग हैं ये कहाँ पे चले गए, कंपाउंडिंग में चले गए, और ये ओनली एंड इम्प्रिजनमेंट वाले जो लोग हैं ये कंपाउंड नहीं कर सकते। सो एनी ऑफेंस इज पनिशेबल अंडर दिस एक्ट वेदर कमिटेड बाय अ कंपनी और ऑफिसर देयर ऑफ, नॉट बीइंग एन ऑफेंस पनिशेबल विद द इम्प्रिजनमेंट ओनली और इम्प्रिजनमेंट एंड ऑल्सो विद फाइन कैन बी कंपाउंडेड। सो वी हैव सीन दैट दस इफ द ऑफेंस इज पनिशेबल विद फाइन ओनली और इम्प्रिजनमेंट और फाइन और विद फाइन और इम्प्रिजनमेंट और बोथ कैन अलोन बी कंपाउंडेड। तो क्या हर ऑफेंस हमें कंपाउंड करने का चांस है? नहीं, ये कैटेगरी में बैठने वाले जितने भी ऑफेंस है उतने ही सिर्फ हम क्या कर सकते, कंपाउंड कर सकते हैं। सो लेट अस रिकैपिटुलेट द ओरिजिनल प्रोविजन। सो ऑफेंसेस आर ऑफ टू टाइप्स, नाउ चेक ऑन द स्क्रीन, फर्स्ट वन इज कंपाउंडेबल, सेकंड वन इज नॉन कंपाउंडेबल। नाउ इफ दे आर कंपाउंडेबल, नाउ चेक आउट देयर आर टू कैटेगरीज, व्हेन द फाइन इज ऑफ 25 लाख एंड अदर केसेस। तो 25 लाख तक वाले फाइन लगने वाले से भी चीजें आरडी के पास जाएगी और जो बाकी वाली चीजें वो क्वासी जुडिशियल अथॉरिटी एनसीएलटी के पास जाएगी। Now we have already seen the next part of the diagram that when the offences are of non-compounding nature, they are categorized into two: imprisonment for 2 years and more. More मतलब ये serious वाले offences है, तो ये serious वाले जो offences है ये handle करेगा sessions judge या session court, ये कहलाएगा special court as designated under the orders of central government. और other cases जहाँ पे ये 2 साल से कम वाले हैं तो इनको हैंडल करेगा स्पेशल कोर्ट, जो कि होगा मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट मेट्रो एरियाज में और जुडिशियल मैजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास अपने नॉर्मल एरिया में। सो वी हैव सीन दिस, सो देयर इज नो नीड टू डिस्कस इट फर्दर। सो द लॉजिक इज ओनली यू हैव टू कंसीडर द फाइन विच कैन बी लेविड, इफ इट इज 25 यू हैव टू गो टू आरडी एंड इफ इट इज अबव 25 लैक्स यू हैव टू गो टू एनसीएलटी। नाउ Which offences cannot be compounded? I think ये अपना पिछले लेक्चर में डिस्कस नहीं हुआ था, अभी डिस्कस करते हैं। Now this is a typical case, which offences can't be compounded? अपना पूरा लॉजिक क्या था कि जो offences compoundable है ऐसा लिखा है तो वो तो compounding है ही, मगर ऐसा एक general rule हम नहीं बना सकते। So check out the rule. Any offence punishable under this act, whether committed by an company or by officer, being officer punishable with imprisonment only or imprisonment also with fine can't be compounded. So this is the earlier one. Imprisonment वालों को compound नहीं हो सकता। Now the real part, ये नया part है, ये ध्यान में रखो। Any offence otherwise compoundable cannot be compounded if investigation against such company has been initiated or is pending under this act. अभी आराम से देखो। एक आध ऑफेंस है जो कंपाउंडेबल है ऐसा एक्ट में लिखा है, मतलब आप पैसा देके वो काम खत्म कर सकते हो, बट दो इट इज कंपाउंडेबल नाउ इन्वेस्टिगेशन अगेंस्ट द कंपनी इज गोइंग ऑन। ये हमने देखा था द प्रोविजंस ऑफ इंस्पेक्शन एंड इन्वेस्टिगेशन। तो कोई तो इंस्पेक्टर अपॉइंट किया है और वो आपका इन्वेस्टिगेशन कर रहा है, अभी आपका नसीब खराब है। नाउ दो द ऑफेंस इज कंपाउंडेबल एज द इन्वेस्टिगेशन हैज बीन इनिशिएटेड और गोइंग ऑन, पेंडिंग मतलब वो चल रहा है, तो ऐसे सिनारियो में आप क्या नहीं कर सकते, ऑफेंस को कंपाउंड नहीं कर सकते। सो दिस इज अ न्यू पॉइंट, हैव यू गॉट द पॉइंट, कि भले ऑफेंस क्या हो कंपाउंडेबल हो, हर बार आप उसको क्या नहीं कर सकते, कंपाउंड नहीं कर सकते, अगर पीछे इन्वेस्टिगेशन प्रोसीडिंग चालू है तो आपको वो ऑप्शन नहीं है। ओके, एंड नाउ चेक आउट द थर्ड सिनारियो। The offence committed by the company or its officer within a period of 3 years from the date, ये हमने last time discuss किया था। अगर आपने एक offence compound किया है और 3 साल के भीतर आप फिर से वही offence करते हो तो आप इसे compound नहीं कर सकते। इसका मतलब immediate allow नहीं किया जाएगा compounding, 3 साल होने के बाद क्या किया जाएगा, allow किया जाएगा। The text suggests it may be noted that any second or subsequent offence committed after the expiry of period of 3 years from the date on which the offence was previously compounded shall be deemed to be the first offence and eligible for compounding. तो ये cycle हर 3 साल के बाद क्या होता होगा, फिर से नए सिरे से शुरू होगा। तो आज 2021 में मैं एक चीज का compounding करता हूँ
और 2022 में वही फिर से करता हूँ तो कंपाउंडिंग पॉसिबल नहीं है, मगर 20 के 3 साल बाद 2023 अगर मैं वो ऑफेंस करता हूँ तो वो मैं फिर से कंपाउंड कर सकता हूँ। सो द कंपाउंडिंग कैन बी डन ईदर बिफोर और आफ्टर द इंस्टीट्यूशन ऑफ एनी प्रोसिक्यूशन। ये हमने पीछे देखा था कि आप वॉलेंटरीली भी कर सकते हो, आप पर केस चालू है तो भी कर सकते हो, आपके पे पेंडिंग है तो भी कर सकते हो, इनडायरेक्टली वो आपका राइट है, बट इन दीज थ्री केसेस यू कांट कंपाउंड एंड कंपाउंड कंपाउंडेबल ऑफेंस। मतलब भले ऑफेंस कंपाउंडेबल हो, ये तीन सिनारियो में आप क्या नहीं कर सकते, उसको कंपाउंड नहीं कर सकते। तो ये नया पॉइंट सीखा हमने जो लास्ट टाइम नहीं देखा। नाउ हु कैन कंपाउंड द ऑफेंस, ये हमने देखा था, देयर इज नो नीड टू रीड द स्लाइड। हमें मालूम है टू फोल्ड अथॉरिटीज आर देयर, रीजनल डायरेक्टर्स व्हेन फाइंस आर अप टू 25 लाख एंड एनसीएलटी व्हेन व्हेन द फाइंस आर अबाउट 25 लाख रुपीस। सो मैक्सिमम अमाउंट ऑफ फाइन, ये एक एक डिस्कशन पिछली बार इसमें तो क्वेश्चन पूछा था कि ये मैक्सिमम अमाउंट ऑफ फाइन का क्या लॉजिक है। द मैक्सिमम अमाउंट ऑफ फाइन मीन्स द फाइन विच इज पेएबल फॉर अलीस्ट वायोलेशन फॉर अ पर्टिकुलर सेक्शन। तो ये बोला गया है पेएबल, मतलब ये हमें ही कैलकुलेट करना है कि ये अगर हमने ऑफेंस किया तो हमें कितना पैसा भरना पड़ता था, और वो अगर 25 लाख से कम कैलकुलेशन अपने तरफ से आता है तो हमें आरडी के पास जाना है। Now the point is the compounding authority has no power to impose fine which exceeds the maximum amount of fine which may be imposed for an offence so compounded. तो अगर compounding नहीं किया होता तो आपको 15 लाख का fine होने वाला था, तो assumption है penalty होने वाली थी, तो अभी भी आपको क्या है ये 15 लाख का ही fine होने का chance है। कौन समझ आया? तो maximum amount of fine का क्या story है कि ये हमें ही calculate करके देखना है कि वो कहाँ तक जाएगा। Okay. And maximum amount of fine which may be imposed on the offence so computed. So in specifying the sum required to be paid or credited to for the compounding on offence, the sum if any paid by way of additional fees under section so and so shall be taken into account. So ये typical case है कि अगर आपने already एक offence को समझो आपने एक चीज 30 दिन में file करनी थी, आपने वो 50 दिन के बाद की, तो ये 50 दिन के बाद आपने फाइलिंग किया उसके लिए आपने एडिशनल फीस भरी है, मगर जो चीज 30 दिन में करनी थी वो तो आपने 50 दिन में की। सो वेदर दैट कैन बी टेकन एज नॉन कंप्लायंस, यस, बिकॉज यू हैव टू कंप्लीट इट विद इन 30 डेज बट यू हैव टेकन 50 डेज। सो नाउ एज यू हैव पेड एडिशनल फीस, ऐसा भी हो सकता है कि अथॉरिटी जो आपको लगाने वाला है कंपाउंडिंग का फीस, उसमें से ये एडिशनल फीस क्या करके दे, कम करके दे, बिकॉज यू हैव ऑलरेडी पेड फॉर इट। But still the logic is same that you have to pay the compounding fees and in no way the penalty will go over and above the fine mentioned in that. Now keep in mind this typical process of what compounding. ये भी याद रखो paper के लिए ये important है, ये अपने paper के लिए भी important है, और जो security audit का जो paper है secretarial practice वाला वहाँ पे भी important है। Are you able to see this step wise diagram for procedure for compounding? Okay, so let us check out one by one the procedure for compounding. So how to compound the offence? Now this is secondary part. Technically, this should not be there in this paper. आपने अगर ध्यान दिया होगा, in this paper the secretarial practices related questions are never asked, क्योंकि उसके लिए आपने पास अलग paper है. But still, you should be aware considering the case point. So let us check out the sequence. First one is call board meeting to decide on compounding. कॉमन सेंस है, कंपनी लोग का कुछ भी काम है तो उसकी हमेशा शुरुआती पॉइंट होता है हमेशा क्या करो, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग करो। व्हाई? बिकॉज़ वी द कंपनी एंड द ऑफिसर देमसेल्व्स आर गोइंग फॉर व्हाट कंपाउंडिंग, हम खुद ही कंपाउंडिंग में जा रहे हैं, तो कॉमन सेंस है हमें क्या करना है, पहले खुद को ही डिसाइड करना है। सो फर्स्ट वन इज कॉलिंग द बोर्ड मीटिंग। Second, arrive at the amount of fine involved. ये हमने देखा था, because we have to calculate at our end what can be the maximum fine, and then we have to decide whether to approach the regional director or NCLT. तो हमने अपने तरफ से ये पहला fine calculate कर लिया। Hold the board meeting and pass resolution for compounding and provide for the authorization. That is the traditional sequence. Board meeting लो, board meeting में resolution pass करा, और company secretary या जो भी आपका legal officer है, पर्टिकुलर ऑफिसर, उसको ऑथराइजेशन दो दैट दिस पर्सन इज और कैन अपीयर बिफोर द अथॉरिटीज एज द ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द कंपनी। हमें मालूम है कंपनी आर्टिफिशियल है, तो कंपनी को किसी को तो ऑथराइज करना पड़ेगा ऐसे काम करने के लिए।
So first three is from the company's point of action. First one, calling the board meeting, finding out the fine that is to be involved, and third one, passing the resolution. Now the next part is what the authorities part. Application shall be made to ROC. Ab ye ROC kahan pe aa gaya? The problem is, though Act suggests that you have to go to RD, our point of communication will be always ROC. मतलब लॉ में भले लिखा है कि ये काम कौन करेगा, आरडी करेगा, ट्रिब्यूनल करेगा, वो स्टोरी हमेशा कहां से चालू होगी? आरओसी के पास. सो एप्लीकेशन शैल बी मेड टू आरओसी हु शैल फॉरवर्ड टुगेदर विद हिज कमेंट्स, ये नया पॉइंट आया, टू द ट्रिब्यूनल और रीजनल डायरेक्टर और द ऑफिसर. सो टेक्निकली आरओसी इज नॉट देयर इन द स्पेसिफिक सब्सटेंटिव प्रोविजन ऑफ लॉ. वहां पे सिर्फ आरडी है, मगर हमें मालूम है इन प्रैक्टिकल यू हैव टू गो विद ROC first. तो हमें ROC करनी है ROC के पास. ROC अपनी comment जोड़ेगा और ये RD को या tribunal को भेजेगा. Now you have to file E form number GLN1 prescribed for this purpose, and also you have to deliver sufficient number of hard copies to ROC. Common sense है, 5 copy, 8 copy, 10 copy as prescribed जो भी है, वो सभी copies आपके application के उसको ROC को दे दो. Now personal hearing before RD, हमने देखा है personal hearing is a must, क्योंकि वो दोनों side को सुन के ही डिसीजन देगा. और ट्रिब्यूनल विच विल डिसाइड द अमाउंट टू बी पेड फॉर कंपाउंडिंग. तो अपना हियरिंग होगा, हमारी साइड सुनी जाएगी, सामने वाले की सुनी जाएगी, और फिर एक अमाउंट फिक्स होगी. नाउ गेट द ऑर्डर पास बाय आरडी एंड ट्रिब्यूनल एंड पे द अमाउंट स्टिपुलेटेड विद इन द टाइम फिक्स्ड. ये नया पॉइंट आया. वहां से हमें ऑर्डर मिल जाएगी, रिटन ऑर्डर लेनी है, एंड नाउ यू हैव टू पे द फाइन एज प्रिस्क्राइब्ड एंड विद इन द stipulated time. And lastly, file the orders of RD with ROC under INC 28, and ROC will take a note of the same. So ROC ko humne loop mein rakha hai. Pehle humne ROC ko application kiya tha, aur lastly ROC ne uska kya le liya, note le liya. And the whole story is available at government records at GLN1 as well as INC 28. तो ये दो चीजें हैं जहाँ पे ये पूरा कंपाउंडिंग का जो मामला है वो पब्लिक के सामने आ गया. आर यू गेटिंग द पॉइंट? दिस इज रिलेटिवली इजी. सर देर इज एनी केस जिसमें क्या लिखा है? अमाउंट इन सेकंड पॉइंट एंड सिक्स पॉइंट आर दे डिफरेंट? श्रुति ने पूछा है. कॉमन सेंस है, वो दोनों अलग होने का चांस है, क्योंकि दो नंबर वाला जो कैलकुलेशन है श्रुति वो हमने किया है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने कि हमें इतना फाइन होगा, और सिक्स पॉइंट में जो हो रहा है वो अथॉरिटी डिसाइड कर रहा है. श्रुति आर यू गेटिंग द पॉइंट? दो नंबर वाला जो पॉइंट है वो हमने देखा था कि हमें कौन से फोरम को अप्रोच करना है, इसके लिए कैलकुलेट किया है, और छह नंबर वाला है वो अथॉरिटी डिसाइड किया है. सो दैट इज द सीक्वेंस. सो लेट अस रीकैप अगेन. फर्स्ट वन, कॉलिंग द बोर्ड मीटिंग, arriving at the amount of fine involved, then passing the resolution and authorizing the person, application to ROC, GLN1, then personal hearing, amount to be paid, then order of the authority, and payment of fine in prescribed time. So the term penalty and fine are used in company law at many places. What is the basic difference between fine and... ये हमने last time देखा था. Mr. Rajendran, we have already discussed in earlier lecture that these words are used in different sense. हमने देखा था कि आप अगर civil offence करते हो तो आपको penalty लगने का chance है, criminal offences करते हो तो आपको fine लगने का chance है. So that is there in earlier lecture. You may refer to the earlier lecture for understanding. Okay. Then, so we were discussing this particular part. So let us go to next slide, the procedure for compounding. Now, are you getting ये compounding वाला part lesson number 4 में भी आया था, और अभी हम ये lesson number 5 में भी वो देख रहे हैं. Indirectly, we are checking it out in detail. Okay. Does the compounding authority has not power to impose fine which exceeds max amount? हाँ, ये हमने देखा है, वो max से वो ज्यादा नहीं हो सकता. And compounding amount of premium should not exceed fine. Yes, we have already seen that the decriminalizing provisions as well as the compounding provisions suggest in any way the person should not pay more than the max.
कॉमन सेंस है, क्योंकि अगर आपको नॉर्मल में 5 करोड़ फाइन लगने वाला है और कंपाउंडिंग में वो 25 करोड़ मांग रहे हैं, तो कंपनी बोलेगी हम कंपाउंडिंग में जाते ही नहीं, हम नॉर्मल में जाएंगे 5 करोड़ भरेंगे। तो टेक्निकली टेक इज पर्सन शुड नॉट बी पेनलाइज्ड मोर बाय गोइंग फॉर कंपाउंडिंग। कंपाउंडिंग से सबका टाइम बचता है, अथॉरिटी का भी टाइम बच रहा है, हमारा भी बच रहा है, तो वो कंपाउंडिंग में जाके उसको और ज्यादा की पेनल्टी नहीं लगेगी, जितना भी नॉर्मल डिसाइड हुआ है उससे वो ज्यादा नहीं हो सकती। आई थिंक वीणा यू गॉट योर पॉइंट। वीणा को समझ आ रहा है? यस, थैंक यू। सो लेट अस चेक आउट द नेक्स्ट पॉइंट इन दिस कंपाउंडिंग, द प्रोसीजर फॉर कंपाउंडिंग, द होल थिंग इज रिटन देयर एज पर द रूल्स फॉर कंपाउंडिंग। Now, this is typical case, miscellaneous cases. ये छोटे वाले पॉइंट है, एक बार नजर मारते हैं तो ये कंपाउंडिंग का पूरा काम अपना खत्म हो गया। Where any offense is compounded in this section, whether before or after the institution of prosecution, the intimation thereof shall be given by the company to the registrar within 7 days from the date on which the offense is compounded. अभी हमने देखा था, when the offence is compounded, whether before or institution of prosecution, आप पर केस हुआ है कि नहीं हुआ है वो छोड़ो, पर एक बार आपका काम कंपाउंडिंग का हुआ, ऑर्डर हाथ में आ गई, तो 7 दिन के भीतर आपको किसको बोलना है, आरओसी को बोलना है। तो पहले टेबल में होना चाहिए था कि हमारा काम हो चुका। वेयर एनी ऑफेंस इज कंपाउंडेड बिफोर द इंस्टीट्यूशन ऑफ द प्रोसिक्यूशन एंड नो प्रोसिक्यूशन शैल बी इंस्टीट्यूटेड इन रिलेशन टू सच ऑफेंस, वो कॉमन सेंस है। एक बार आपने कंपाउंड किया तो आपको अभी वही पॉइंट पे फिर से क्या नहीं होगा, केस नहीं होगा, ईदर बाय द रजिस्ट्रार और बाय एनी शेयर होल्डर ऑफ द कंपनी और बाय एनी पर्सन ऑथोराइज्ड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट अगेंस्ट द ऑफेंडर। क्योंकि उसका पर्पज ही वो था कि एक बार आपने कंपाउंड किया, कंपाउंडिंग की फीस भरने के बाद भी फिर से आप पर केस हो रहा है, कॉमन सेंस है, तो ये मामला गलत हो रहा है, क्योंकि ये केस ना हो इसलिए तो हमने कंपाउंडिंग किया है। सो द सेकंड पार्ट इज रिलेटिवली इजी टू अंडरस्टैंड दैट नो केस विल लाई in the court when you have already paid the compounding fees. And the third one, where the compounding of any offence is made after the institution of any prosecution. ये एक नया point है कि केस वहाँ पे चल रहा है और आप यहाँ पे compounding में जा रहे हो। ऊपर वाले केस में था कि जजमेंट कंपाउंडिंग फीस भरने के बाद, उसके ऑर्डर आने के बाद आपको केस नहीं हो सकता। यहाँ पे थर्ड केस में टिपिकल केस है कि केस पेंडिंग है, केस इज ऑलरेडी पेंडिंग, दिस इज अ टिपिकल केस द थर्ड वन। सच कंपाउंडिंग शैल बी ब्रॉट बाय द रजिस्ट्रार इन राइटिंग टू द नोटिस ऑफ द कोर्ट। नाउ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन द रजिस्ट्रार दैट ही शुड कम्युनिकेट द कोर्ट और द अथॉरिटी दैट दिस मैटर इज ऑलरेडी कंपाउंडेड विद द प्रोसिक्यूशन इज पेंडिंग एंड सच नोटिस ऑफ द कंपाउंडिंग ऑफ द ऑफेंस बी गिवन द कंपनी और इट्स ऑफिसर इन रिलेशन टू हुम द ऑफेंस इज कंपाउंडेड शैल बी डिस्चार्ज। कॉमन सेंस है। तो रजिस्ट्रार ने जाके बोल दिया कि ये मामला हमारा सुलझ गया है, तो कॉमन सेंस है जो ऑफिसर है उसको डिस्चार्ज करवाना है। सो 3 पॉइंट्स आर देयर। फर्स्ट वन, यू हैव टू कम्युनिकेट इट टू रजिस्ट्रार, यू मीन्स कंपनी, कंपनी शुड कम्युनिकेट सच ऑर्डर विद रजिस्ट्रार विद इन 7 डेज। देन सेकेंड वन, नो फर्दर टाइप ऑफ प्रोसिक्यूशन विल बी देयर फॉर द सेम ऑफेंस। ये हमने डबल जियो पार्टी वाला कभी तो सीखा हुआ है कि एक बार आदमी ने एक मामला खत्म किया है तो वापस उस पर उसी के लिए केस नहीं होगा। And third one, अभी हमने देखा that if the case was pending in court of law, it is a duty of registrar to communicate such facts to the court and the party will be discharged accordingly. Have you got these 3 points? Miscellaneous matters on of compounding. Okay, और छोटा एक point है वो भी खत्म करते हैं। Tribunal or the regional director or any officer authorized by the government, as the case may be, while dealing with the proposal for compounding of an offence for a default in compliance with any provision of this act which requires company and officials to file register or deliver or send to register any return accounts or documents, may direct by order if it thinks fit so to do the officer or employee of the company to file with register on payment of such fees or additional fees as required to be paid under 403 such return or such return or other documents within such time as may be specified. अभी ये नया पॉइंट समझो। पॉइंट ये था अभी पुरानी वाली स्टोरी कि हमने वो फाइनल अकाउंट ही फाइल नहीं किए, फाइनल अकाउंट फाइल नहीं किए, अभी प्रॉब्लम आ गया, या मीटिंग ही नहीं ली, या उसका वो मीटिंग खत्म होने पर जो रिटर्न भरना है वो भरा नहीं, तो अभी हमने वो टाइम पे नहीं भरा इसलिए हमारे ऊपर नोटिस आ गया और हमने वो कंपाउंड कर दिया। तो कंपाउंड करने पर क्या होगा, क्या कभी भी वो रिटर्न नहीं भरना है या रिटर्न अभी भी भरना है? यू हैव टू स्टिल फाइल द फॉर्म्स एंड रिटर्न्स और नॉट?
यस, वो कॉमन सेंस है, क्योंकि आपने वो जो पहला ऑफेंस किया है वो टाइम पे ना भरने का किया है, तो इसका मतलब है अभी अभी तो तुमको भरना पड़ेगा। तो कंपाउंडिंग होने के बाद क्या आपकी वो जिम्मेदारी चली जाएगी कि वो ना भरा तो भी चलेगा, ऐसा होगा, या अभी भी भरना पड़ेगा? यू हैव टू स्टिल फाइल इट और नॉट? यस, वो कॉमन सेंस से बोलता है दैट एज पर द ऑर्डर सच रिटर्न और अदर डॉक्यूमेंट शुड बी फाइल्ड विद इन सच सच पर्टिकुलर टाइम स्पेसिफाइड इन द ऑर्डर। तो अगर कोर्ट ने बोला है कि भाई अगले 6 महीने के भीतर ये रिटर्न भरो, अगले 7 दिन में ये रिटर्न भरो, तो जो भी आपका फाइलिंग बाकी है वहाँ पे क्या बोला था, रिटर्न अकाउंट्स एंड अदर डॉक्यूमेंट्स, तो जो भी आपका भरना रह गया है वो आपको अभी भी फाइल करना पड़ेगा। एंड एनी ऑफिसर और एम्प्लॉइज ऑफ द कंपनी हु फेल्स टू कम्प्लाई विद द ऑर्डर मेड बाय द ट्रिब्यूनल। हाँ, ये टिपिकल पॉइंट आ गया, ये रह गया था कि समझो वो कंपाउंडिंग का ऑर्डर दे दिया कि 5 लाख रुपए भरो, 7 दिन में भरो। नाउ द ऑफिसर और एम्प्लॉई ऑफ द कंपनी हु फेल्स टू कम्प्लाई विद द ऑर्डर मेड बाय द ट्रिब्यूनल वगैरह वगैरह शैल बी पनिशेबल विद द इम्प्रिजनमेंट फॉर विच मे नॉट एक्सटेंड टू 6 मंथ्स और विद द फाइन नॉट एक्सीडिंग 1 लाख रुपीज और विद बोथ। तो कॉमन सेंस है, ये जो ऑर्डर आपको दिया है वो ऑर्डर आपको क्या करना पड़ेगा, फॉलो करना पड़ेगा, और वो अगर वही वो आपने फॉलो नहीं किया तो अगेन यू हैव टू गो फॉर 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 फाइन एंड पेनल्टीज। थ्री इंपॉर्टेंट केसेस आर मेंशन इन योर मॉड्यूल, लेट अस चेक आउट, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम कीप इन माइंड द क्वेश्चंस और केस लॉ बेस्ड क्वेश्चंस व्हिच आर देयर इन पेपर आर डायरेक्टली टेकन फ्रॉम योर मॉड्यूल। क्या ये हमें ये मालूम है कि मॉड्यूल में जितने भी केसेस है वही घुमा फिरा के पेपर में नाम बदल के आते रहते हैं, तो ये 3 केसेस इसके लिए इंपॉर्टेंट है, ये पेपर में आ सकते हैं। सो फर्स्ट वन इज नो पेनल्टी और प्रोसिक्यूशन आफ्टर कंपाउंडिंग, ये अभी हमने देखा था। वंस कंपाउंडिंग इज देयर देयर विल बी नो पेनल्टी एंड प्रोसिक्यूशन आफ्टर कंपाउंडिंग। ये पीपी वर्की का केस है। इट हैज बीन हेल्ड दैट वंस द ऑफेंस इज कंपाउंडेड पेनल्टी और प्रोसिक्यूशन और प्रोसीडिंग कैन नॉट बी टेकन फॉर सेम ऑफेंसेस। तो यहाँ पे हमें ये सिर्फ साइटेशन याद रखना है, पीपी वर्की का केस, जहाँ पे आपको फिर से क्या नहीं होगा, आपके ऊपर फिर से केस नहीं होगा। द सेकेंड इंपॉर्टेंट केस इन इन दिस डिस्कशन इज विश्वनाथन वर्सेस स्टेट ऑफ केरला, where it was held that once the matter is compounded, neither the department nor the assessee can challenge the compounding order. यहाँ पे नया पॉइंट आया कि डिपार्टमेंट भी उसको चैलेंज नहीं कर सकता और assessee भी उसको क्या नहीं कर सकता, चैलेंज नहीं कर सकता। एंड डिपार्टमेंट कांट री ओपन द मैटर ऑन द रीजन दैट एक्चुअल सेपरेशन वॉज मच हायर। तो यही वो पॉइंट था कि जो सेपरेशन है क्या है, वो ROC को पहले हमने नोटिस दिया था, ROC ने वो देख लिया और वो फिर देख के ही उसने आगे अपना रिपोर्ट दिया है, तो आप बाद में नए पॉइंट ऐड करके वही पुराना मामला खोल नहीं सकते। यू हैव टू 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 बी क्लियर इन द इनिशियल कंपाउंडिंग प्रोसीडिंग इटसेल्फ, सो व्हाट कैन बी द रेमेडी और व्हाट आर द रियल ऑफेंसेस, उसके बेसिस पे ही वो क्या हो जाएगा, एडजस्ट किया जाएगा। सो कंपाउंडिंग वंस डन कैन नॉट बी चैलेंज लेटर बाय एनी पार्टी। यस मुकेश, ये सही है। और ये लव ने क्या लिखा है, सिचुएशन बेस्ड ऑन क्वेश्चन की सालवा केस जजमेंट वाली भी आती है। हाँ, वो आएगा अभी आगे। सो नो अपील अगेंस्ट द ऑर्डर ऑफ कॉम्पोजिशन, ये तो अभी हमने 2 मिनट पहले देखा था। ये कभी कभी वर्ड कॉम्पोजिशन यूज किया जाता है ना, दिस इज अ टिपिकल केस, मेनी ऑफ द स्टूडेंट्स गेट कंफ्यूज्ड। ये हम बाद में पूरा टॉपिक देखेंगे तो हमें पता चलेगा। इन सम केसेस द वर्डिंग यूज इज ऑफ कॉम्पोजिशन, कई जगह पे लिखा है कंपाउंडिंग, कई जगह पे लिखा है सेटलमेंट, तो टेक्निकली ये सबका मतलब सेम ही है। सो व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट अबाउट कॉम्पोजिशन और सेटलमेंट और कंपाउंडिंग, मामला वही है कि तुम पैसा भर के ही अपना प्रोसिक्यूशन कैंसिल करवा रहे हो, डिपेंडिंग ऑन फैक्ट हम सेबी की बात कर रहे हैं या कंपनी लॉ की, वो हो जाएगा। राजेंद्र सर, सर वी शुड रीड केस लॉज इन एनी अदर मैटर ऑल्सो? यस, चार्टर्ड सेक्रेटरी, यस वो तो पढ़ना ही है, और हम ये रिविजन की बात कर रहे हैं। वॉट वी आर टॉकिंग अबाउट नाउ, How to revise this particular chapter with the help of module? इसकी discussion हो रही है, इसलिए हमने पहले बात की है that in the initial case, first instance, you have to cover all the cases under the module first, and then you can go for additional cases. याद रहे Mr. Rajendran, there are thousands of cases still pending and going on before various regional directors and NCLT also right now regarding compounding. क्या अभी भी वो चल रहे हैं, तो ऐसे केस लॉ आपके लिए 1000 मिलने का चांस है। बट फ्रॉम द एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू यू हैव टू फर्स्ट कॉन्सेंट्रेट ऑन मॉड्यूल। तुम कल जाके CS बनते हो, रियल प्रैक्टिस में जाते हो, तो तुम्हें ये सभी मालूम होना चाहिए, मगर एग्जाम के लिए पहला इतना तो कम से कम करो। सो दिस इज द लीस्ट वॉट इज एक्सपेक्टेड फ्रॉम यू
that you have to cover all the material from your module first, and then you should go for the other materials like chartered secretary or company law cases, or different journals are there which reports the company law cases normally. So the Baghi versus State of Karnataka case suggests a person having agreed to the composition of offense is not entitled to challenge the proceeding by filing an appeal. वो अभी हमने देखा है कि एक बार आपने खुद ने ही वो मामला सुलझा दिया तो आगे चल के फिर से उस पर क्या नहीं करना, अपील नहीं करना. That is the common sense. So these are the important cases for compounding. I think ये compounding under company law वाला part आपको थोड़ा तो समझ आया होगा. किसी को कुछ डाउट है, दो मिनट में रुकता हूँ, वो डाउट है तो पूछ लो ये कंपाउंडिंग वाले पार्ट पे. अदरवाइज हम एक छोटा सा टाइप, दूसरा टाइप का कंपाउंडिंग पढ़ेंगे, कंपाउंडिंग अंडर फेमा, बिकॉज दैट इज रिलीवेंट फॉर यूअर पेपर फॉर सेकेंड ऑडिट एज वेल एज दिस पेपर. ओके ठीक, तो किसी को डाउट नहीं है तो अभी हम चालू करेंगे कंपाउंडिंग प्रोविजंस अंडर फेमा. यहाँ के कंपाउंडिंग के प्रोविजन लगभग वैसे ही है, बट द रूल्स आर डिफरेंट एज कंपेयर टू द कंपनी लॉस प्रोविजन. सो सेक्शन 13 ऑफ फेमा कंटेन्स द पेनल्टीज फॉर कॉन्ट्रावेंशन ऑफ एनी प्रोविजंस ऑफ फेमा और रूल्स और रेगुलेशन or directions or order issued of the powers under it, including the contravention of any condition subject to which an authorization is issued. अभी यहाँ पे problem आ गया है. आप अगर FEMA Act या FEMA का rule, FEMA के regulation, notification, direction या कोई भी power को override करते हो तो common sense है आपको क्या लगेगी, penalty लगेगी. So that is normal under each and every kind of act. The penalties are quite substantial and can extend to, अभी यहाँ पे इससे चालू हो गया, normally the penalties are 3 times of the sum involved in contravention when the amount is quantifiable. यहाँ पे अभी ये दो चीजें हुई कि हम गिन सकते हैं कि basically कितने रुपए का fine लगेगा, और जितना लगेगा उसका 3 गुना आपको क्या हो सकता है, normal से offense आपने जितना किया है उसका 3 गुना आपको penalty हो सकता है, up to ₹2 lakh. And when the amount is not directly quantifiable and the contravention is of a continuing one, further penalty which may extend to ₹5,000 for every day. तो ये बड़ा आपको बिल आने का चांस है फेमा में, ₹5,000 रोजाना वाला, अगर आपका ऑफेंस कंटिन्यूइंग है और वो क्वान्टिफिएबल नहीं है. तो आपने कितने रुपए की गड़बड़ की है ये गिन सकते हैं तो 3 गुना, अगर गिन नहीं सकते तो हर रोज के ₹5,000 ऐसा वाला आपको क्या लग सकता है, पेनल्टी लग सकती है. नाउ दिस सम इफ कंप्यूटेड इन इन फॉर एन ऑफेंस व्हिच रन्स इनटू इयर्स ऑफ नॉन कंप्लायंस मे बी वेरी ह्यूज. ये बड़ा बिल आ सकता है क्योंकि यहाँ पे हर रोज के 5,000 बोला है. नाउ सेक्शन 15 ऑफ द फेमा एक्ट सजेस्ट रिगार्डिंग हाउ टू कंपाउंड द ऑफेंसेस और कंपाउंड द कॉन्ट्रावेंशन. कंपनी लॉ में हमने देखा था वर्डिंग यूज किया गया था कंपाउंडिंग द ऑफेंस, यहाँ पे वर्डिंग यूज किया गया है कॉन्ट्रावेंशन, मतलब हम वो फॉलो नहीं कर रहे इसलिए. सो इन टर्म्स ऑफ सेक्शन 15 ऑफ द फेमा एक्ट एनी कॉन्ट्रावेंशन अंडर सेक्शन 13 में चालू हो गया, ऑन एन एप्लीकेशन मेड बाय द पर्सन कमिटिंग सच कॉन्ट्रावेंशन बी कंपाउंडेड विद इन 180 days from the date of receipt of application. You have to be time bound kaam hai. Are you getting the point? FEMA clear cut saying that compounding proceeding should be finished within 6 months. By whom? By the director of enforcement or such any other officer of director of enforcement and officers of reserve bank. Ye naya aadmi aa gaya. Abhi yahan pe reserve bank hame malum hai FEMA ke liye ek specific regulatory authority hai. तो दो लोग यहाँ पे साइमल्टेनियसली काम करेंगे, एक होगा डायरेक्टर ऑफ एनफोर्समेंट तो दूसरा होगा रिजर्व बैंक, एज मे बी ऑथराइज ऑन दिस बिहाफ बाय सेंट्रल गवर्नमेंट इन सच मैनर एज मे बी प्रिस्क्राइब. सो एज मे बी प्रिस्क्राइब, एक सेकंड. शेफ अली जैन रेज हैंड. शेफ अली जैन, व्हाट इज योर प्रॉब्लम, पोस्ट इट इन द चैट विंडो.
instead of raising your hands, type your question or query in the chat window. So I will take it. वो टाइप नहीं कर रही है, शायद से गलती से बटन दब गया है. तो बात करते फिर से एक बार. On application made by the person be compounded within 180 days by either Directorate of Enforcement or by RBI as per the prescribed mode. So when the contravention has been compounded in this section, no proceedings or further proceeding as the case may be shall be initiated against the committee of such contravention under this section in respect of contravention so compounded. हमने देखा कि एक बार वो compound हो गया तो उसके खिलाफ और फिर से कोई दूसरा case नहीं होगा. So whether this is as good as company law, yes. मगर यहाँ पे 180 days का time bound calculation दिया है. Now check out the basic difference. Now the compounding authorities under FEMA. हमने देखा था there are two authorities under company law, RD and NCLT. Now here the compounding part is divided into two categories. First one, if the offence is not contravention under section 3A, and second one, if the offence is relating to section 3A. अभी ये क्या scenario है? इस पर एक बार नजर मारते हैं. Now here we are clear cut talking about what hawala transaction. Section 3A of FEMA prescribes the provisions for deal of, deal in or transfer any foreign exchange or foreign security to any person not being the authorized person. तो अगर आप forex का transaction कर रहे हो और जहाँ पे ये authorized person जो होता है वो involved नहीं है, तो इसका मतलब आप हवाला transaction कर रहे हो. तो हवाला transaction कहाँ पे cover हुए? Section 3A. हवाला ट्रांजेक्शन आर डेट्रीमेंटल टू द इंटरेस्ट ऑफ इकोनॉमी, तो ये सीरियस ऑफेंस माना जाता है. सो नाउ चेक आउट टू काइंड्स ऑफ ऑफेंसेस. फर्स्ट वन, व्हेन द ऑफेंस इज नॉट कॉन्ट्रावेनिंग 3A, मतलब आप हवाला ट्रांजेक्शन नहीं कर रहे हो, आप नॉर्मल वाला कुछ तो काम कर रहे हो कि जो कॉन्ट्रावेंशन टू द फेमा है. एंड इन सेकेंड केस नाउ इट इज सेक्शन 3A रिलेटिंग टू 3A, मतलब ये सीधा ये हवाला वाला ट्रांजेक्शन है. तो क्वेश्चन पूछ रहा है डेप्यूटी लीगल एडवाइजर कॉमन सेंस है. इन गवर्नमेंट अथॉरिटीज लाइक आरबीआई देयर आर डिफरेंट काइंड्स ऑफ ऑफिसर्स अवेलेबल अंडर हायरार्की. अलग अलग जगहों की हायरार्की अलग अलग है. तो लीगल एडवाइजर टेक्निकली ये एडवोकेट है, डिपार्टमेंट के लिए काम करेगा. तो उससे नीचे वाला ऑफिसर है डेप्यूटी लीगल एडवाइजर. तो ये काम कौन कर रहा है? So if it is not contravening the officers of the RBI as may be authorized in this behalf by central government, or agar ye hawala wale log hai, officers of what enforcement directorate not below the rank of what deputy director or deputy legal advisor. Sir, please give a short intro of hawala. Shruti puch rahi hai. श्रुति, क्या आपने इंटरमीडिएट के टाइम पे, एग्जीक्यूटिव के टाइम पे फेमा का प्रोविजन पढ़ा था? श्रुति आंसर दो. पढ़ा था. तो अब वहां पे हमने क्या पढ़ा था? दैट डिफरेंट काइंड्स ऑफ प्रोविजंस ऑफ फेमा सजेस्ट दैट यू कांट रेमिट अ पर्टिकुलर सम और यू कैन रेमिट अ पर्टिकुलर सम इन फॉरेन एक्सचेंज विद अ प्रिस्क्राइब्ड लिमिट. आपको यहाँ से अमेरिका जाना है तो क्या अमेरिका जाते वक्त आप अपने बैग में भर के 5 लाख रुपए या $5 लाख 5 करोड़ रुपए भर के लेके जा सकते हो? नहीं. वो रेमिटेंस के लिए आपके लिए क्या है, स्पेसिफिक रूट्स है, स्पेसिफिक डिक्लेरेशन है, ऑथोराइजेशन है. हमें मालूम है देर आर टू रूट्स, ऑटोमेटिक रूट्स एंड परमिशन रूट. और कई बार फेमा के ट्रांजेक्शन क्या है, प्रोहिबिटेड ही है, ये वाले पैसे आप लेके नहीं जा सकते वगैरह वगैरह. Now, hawala means simply bypassing the traditional normal authorized channels under FEMA and dealing in forex without the authority. फिर एक बार, जो भी काम करना है हमें वो through authority ही करना है. और अगर हमने authority को bypass किया तो indirectly हम क्या कर रहे हैं, हवाला काम कर रहे हैं. Typical case देखते हैं श्रुति. Suppose you are going to US and you wish to spend $1 crore in US. For your stay and other thing, FCRA का example लेते, for example, कि आपको foreign में जाना है, वहाँ पे आपको 1 crore rupees किसी को देने हैं, वो इतना पैसा लेके जाना FEMA के हिसाब से आपको allow ही नहीं है. तो indirectly you can't pay or expend such type of amount in foreign. तो इसके लिए आप क्या करती हो, आप मुझे मिलती हो विक्रांत को और बोलते हो
कि विक्रांत मैं जा रहा हूँ अमेरिका, मुझे वहां पे 1 करोड़ रुपए चाहिए। फेमा मुझे ये 1 करोड़ रुपए लेने जाना अलाउ नहीं कर रहा है, तो हम क्या कर सकते हैं? तो मैं एक आधा अधूरा कंसल्टेंट हूँ, मैं आपको बोलता हूँ आप टेंशन मत लो, आप यहाँ पे मुझे इंडिया में 1 करोड़ रुपए दे दो। सो श्रुति इज पेइंग टू विक्रांत 1 करोड़ रुपीज इन इंडिया, और मैं बोलता हूँ कि आप बिंदास यूएस में जाओ। इन यूएस माई सिस्टर स्टेज देयर एंड यू कैन कलेक्ट डॉलर फ्रॉम हर इक्विवेलेंट टू 1 करोड़ रुपीज। पॉइंट समझो, मेरी अमेरिका में जो बहन बहन है उसको डॉलर खर्चने के लिए फेमा का कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, क्योंकि वो अमेरिका की है। मैं इंडिया में हूँ तो मुझे रुपया लेने के लिए भी कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि मैं इंडियन हूँ। तो प्रॉब्लम ये है कि हमने टेक्निकली द ट्रेडिशनल सिस्टम इज यू हैव टू श्रुति शुड अप्रोच द ऑथोराइज डीलर फर्स्ट। एक्चुअल करना कैसे चाहिए था, श्रुति को ऑथोराइज डीलर के पास जाना है, फिर वो 1 करोड़ रुपया देना है, अपना पासपोर्ट दिखाना है, और फिर वहां से वो फोरेक्स कन्वर्ट करके लेना है, और फिर ये सब लेके यूएस जाना है, और वहां पे खर्चने पर अगर कुछ पैसा बचता है तो आने पर इंडिया में वापस वो डिक्लेयर करना है कि मैंने इतना खर्चा किया। नाउ बाय हैविंग द हवाला अरेंजमेंट्स विद विक्रांत यू आर बाईपासिंग ऑल दीज थिंग्स। श्रुति आर यू गेटिंग कि विक्रांत ये क्या नहीं है, ऑथोराइज डीलर नहीं है, तू मुझे यहाँ पे 1 करोड़ रुपए दे रही है, और अमेरिका में जाके वहां पे तुझे 1 करोड़ के इक्विवेलेंट जो भी है $1 लाख मिलने का चांस है। तो इनडायरेक्टली क्या हम फेमा के कोई फॉर्म वॉर्म फॉलो करके काम कर रहे हैं, या ये डायरेक्ट ही काम कर रहे हैं? ये डायरेक्ट ही काम कर रहे हैं, क्योंकि तुझे इंडिया में पैसे भरने पर अमेरिका में उसके डॉलर मिलने का तूने ये अरेंजमेंट किया है। दिस इज क्लियर कट ओवर राइडिंग द प्रोविजंस ऑफ 3A। नाउ रीड 3A अगेन। द प्रोविजंस फॉर डील इन फॉरेन डील इन और ट्रांसफर ऑफ एनी फॉरेन एक्सचेंज और सिक्योरिटी टू एनी पर्सन नॉट बीइंग द ऑथोराइज पर्सन। तो विक्रांत कौन था? नॉट बीइंग ऑथोराइज पर्सन। विक्रांत अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया होता तो क्या ये हवाला का ट्रांजेक्शन था या नॉर्मल था? श्रुति आंसर दैट इफ यू आर गोइंग टू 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 रिजर्व बैंक सॉरी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और एनी ऑफिशियल मनी चेंजर एंड एक्सचेंजिंग यूर करेंसी वेदर दैट विल बी नॉर्मल यस। और उसके बजाय तू मेरे पे काम करे, अभी फिर से एक बार देख, तू मेरे भरोसे पे काम कर रही है हवाला कि विक्रांत को अगर मैंने करोड़ दिए तो उसकी बहन अमेरिका में तुझे उसके 1 करोड़ के इक्विवेलेंट डॉलर देगी। ये सब भरोसे का काम है, इनडायरेक्टली नॉर्मली ये वाला काम अनऑफिशियल है। हैव यू गॉट द पॉइंट? सो लेट अस मूव फर्दर, लेट अस हैव अ लुक एट व्हाट द सिंपल एग्जांपल ऑफ 3A कॉन्ट्रावेंशन एंड अदर ऑफेंसेस। सो इफ इट इज नॉट 3A द आरबीआई विल गो फॉर यू, एंड इफ इट इज कॉन्ट्रावेंशन देन डायरेक्टरेट ऑफ एनफोर्समेंट। क्या हमें ये एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट भी मालूम है? एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ये एक जनरल लोग थे पहले जमाने में, जिनको आज के जमाने में काफी पावर है, दे आर टेकन एज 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 पुलिस फॉर फॉर द इकोनॉमिक ऑफेंसेस। जो ये ऐसे फेमा के हवाला वाला टाइप के ट्रांजेक्शन है उन पर एक्शन कौन कर सकता है? एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट कर सकता है। पावर लगभग पुलिस की ही इनको है, मगर ये लोग पुलिस के नहीं है, ये गवर्नमेंट के लोग हैं। सो टू टाइप्स ऑफ अथॉरिटीज आर देयर। लेट अस गो टू द नेक्स्ट पार्ट। एक सेकंड। नाउ पावर ऑफ व्हाट रिजर्व बैंक टू कंपाउंड कॉन्ट्रावेंशन। लव पूछ रहा है सर एग्जाम में सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन आते हैं या बस केस लॉ जजमेंट बेस्ड ही आते हैं? एक के क्या लिखा है, पीडी के छापे होते हैं, वो कॉमन सेंस है। इन पेपर यू कैन हैव बोथ टाइप ऑफ क्वेश्चन, द ट्रेडिशनल कॉन्ट्रावेंशन एज वेल एज द कॉन्ट्रावेंशन अंडर द इकोनॉमिक लॉ। हम ये बात में बात करेंगे। आई थिंक इन नेक्स्ट लेक्चर इंस्टेड ऑफ डिस्कसिंग द चैप्टर फर्स्ट वील गो फॉर डिस्कशन ऑफ पेपर फर्स्ट एंड देन इन द सेकेंड पार्ट ऑफ लेक्चर वील गो फॉर द एक्चुअल मॉड्यूल। क्या ये ठीक रहेगा? अगले वाले पार्ट में लगभग 1 घंटा हम वो पेपर और केसेस के बारे में पहले बात करते हैं और फिर उसके बाद हम डिटेल में देखेंगे। इज दैट ओके? ओके। तो यहाँ पे देखते हैं पावर ऑफ रिजर्व बैंक टू कंपाउंड सर्टन कॉन्ट्रावेंशन। नाउ चेक आउट, एक्सेप्ट क्लॉज ए ऑफ सेक्शन 3। ये हमें मालूम है रिजर्व बैंक यही काम करेगी जब हवाला का काम नहीं होगा। व्हेन द सम इन्वॉल्व इज बिलो 10 लाख असिस्टेंट जनरल मैनेजर, 10 to 40 lakhs डेप्यूटी मैनेजिंग डेप्यूटी जनरल मैनेजर, 40 to 1 करोड़ जनरल मैनेजर, 1 करोड़ एंड अबव चीफ जनरल मैनेजर। कॉमन सेंस, ये सिर्फ ध्यान में रखना है। दीज आर द ऑफिशियल्स ऑफिशियल्स इन्वॉल्व टू हुम यू हैव टू अप्रोच फॉर कंपाउंडिंग ऑफ कॉन्ट्रावेंशन अंडर फेमा।
तो कैटेगरी को बांटा है 10 लाख तक का कॉन्ट्रावेंशन, 10 से 40, 40 से 1, 1 से ऊपर, और ये अलग अलग ऑफिसर्स है। अगर याद रहता है तो ठीक है, नहीं रहता है तो भी ठीक है। इट मे बी नोटेड दैट द कॉन्ट्रावेंशन शैल बी कंपाउंडेड ओनली इफ द अमाउंट इन्वॉल्व इन सच कॉन्ट्रावेंशन इज क्वान्टिफिएबल। ये हमने ऑलरेडी देखा था। देर आर टू पॉसिबिलिटीज दैट वी आर एबल टू क्वान्टिफाई द फाइन विच माइट बी लेविड ऑन अस। ये आपको मालूम नहीं है कि हम गिन सकते हैं कि नहीं गिन सकते। अगर गिन सकते हैं तो ही हम ये 10, 40, 1 करोड़ गिन पाएंगे, तो कॉमन सेंस है। अगर वो हम नहीं काउंट कर पाए तो ये वाला प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं है। सो दिस इज द सिनारियो फॉर फॉर व्हाट द सिंपल ऑफेंसेस विच कैन बी कंपाउंडेड अंडर द प्रोविजंस ऑफ फेमा। नाउ इफ यू आर हैविंग सीरियस टाइप ऑफ कॉन्ट्रावेंशन, सेक्शन 3A वाले कॉन्ट्रावेंशन है, नाउ यू हैव टू गो टू द एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। Now in enforcement directorate also the range of official is there. Enforcement directorate may be gone hai, the deputy director, additional director, special director with deputy legal, director of enforcement वगैरह वगैरह। फिर से वही बात, अगर ध्यान में रहा तो ठीक, नहीं रहा तो छोड़ दो। So 5 lakh, 5 to 10 lakh. Now here there are 1, 2, 3, 4, 5 type of slabs. In earlier case there were 4. तो यहाँ पे 5 लाख, 5 से 10, 10 से 50, 50 से 1 करोड़ और 1 करोड़ के अबाउट, इतना अगर आपका सम है तो ही ये पूरी कंपाउंडिंग की स्टोरी आएगी। एंड यू हैव टू अप्रोच द प्रॉपर ऑफिसर फॉर फॉर कंपाउंडिंग। सो दिस इज रिलेटिवली इजी। आई एम गोइंग टू शेयर दिस स्लाइड्स, तो एक बार घर पे नजर मार। नाउ द पॉइंट इज लिमिट फॉर कंपाउंडिंग, ये केसेस के लिए रिलीवेंट है। लेट अस गो फॉर फॉरवर्ड द लिमिट्स। सो कॉन्ट्रावेंशन कमिटेड बाय एनी पर्सन within a period of 3 years from the date of which a similar contravention is committed by him was compounded under these rules cannot be compounded. ये अपना पुराना स्टोरी है। अगर एक बार contravention किया और 3 साल के भीतर वही वापस किया तो ये compound नहीं हो सकता। This is common for company law as well as for FEMA. Now the second and subsequent contravention committed after the expiry of a period of 3 years was previously called shall be deemed as first contravention. ये भी हमने देखा, 3 साल के बाद किया तो वो साइकिल फिर से चालू हो जाएगा, फिर आप कंपाउंड कर सकते हो। Now the story is no contravention shall be compounded if an appeal has been filed under section 17 or 19. ये हम बाद में डिटेल में डिस्कस करेंगे कि अगर आपने सेक्शन 17 और 19 में अगर हम अपील में गए हैं तो इसका कंपाउंडिंग नहीं हो सकता। इन कंपनी लॉज प्रोविजन वी हैव चेक्ड आउट दैट व्हेन द सूट इज पेंडिंग, प्रोसिक्यूशन इज गोइंग ऑन, स्टिल यू कैन गो फॉर कंपाउंडिंग। केस चल रहा है और आप कंपाउंडिंग में जा रहे हो, ये पॉसिबल है। मगर यहाँ पे बोला है अगर आप अपील में गए हो अंडर सेक्शन 17 और अंडर सेक्शन 19 तो कंपाउंडिंग नहीं होगा। तो इनडायरेक्टली दो प्रोविजन है, 3 साल के भीतर दूसरा कंपाउंडिंग नहीं, और दूसरा अगर आप अपील में गए हो तो भी आप क्या नहीं कर सकते, कंपाउंडिंग नहीं कर सकते। वो जो अपील किया है उसका जो रिजल्ट आता है तब तक इंतजार करो। नाउ दीज आर द गाइडलाइंस फॉर कंसिडरिंग द कंपाउंडिंग एप्लीकेशन। ये एक जनरल प्रिंसिपल है, लगभग हर जगह पे ये डिसाइड किया जाता है कि कंपाउंडिंग करते वक्त कितनी पेनल्टी लगाई जाए। सो व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट डिफरेंट पेनल्टीज दैट इज टू बी लेविड अंडर or fines that is to be levied under compounding or the computation of compounding fees, these are the factors which are only indicative taken into consideration for passing the compounding order. Bola gaya ye indicative hai, matlab ye zabardasti nahi hai, magar ye dhyan mein rakhe. For adjudging the quantum of sum of payment, first one is amount of gain or unfair advantage. To aadmi ne kitna fayda uthaya ye dekho aur uske hisab se usko compounding fee lagao. Kya ye common sense hai? That compounding fees should be based on whatever gain and unfair advantage has sought by the party. क्या ये common sense है? Are you getting the question that when the authority is going to decide the quantum of payment, you have to consider this fact or not? ये पूरी story उसकी है, सिर्फ कमलेश को समझ आया है कि ये क्या हो रहा है, कि पार्टी ने जितना अनफेयर एडवांटेज लिया है उसके हिसाब से ही उसको क्या करो, वो पेनल्टी लगा। सेकंड वन, द अमाउंट ऑफ लॉस कॉस्ट बाय द टू द अथॉरिटी, गवर्नमेंट का कितना नुकसान हुआ है। इकोनॉमिक बेनिफिट्स एक्रूइंग फ्रॉम द कॉन्ट्रावेनर, द रिपीटेटिव नेचर ऑफ द कॉन्ट्रावेंशन, ट्रैक रिकॉर्ड ऑफ द पार्टी, कॉन्ट्रावेनर्स कंडक्ट,
डिस्क्लोजर ऑफ फैक्ट्स, क्या ये सभी चीजें ध्यान में देनी चाहिए कि पार्टी सब सही काम कर रहा है क्या? यस, एक्सचेकर, व्हाट इज एक्सचेकर? लव इज आस्किंग, एक्सचेकर मींस गवर्नमेंट ट्रेजरी। एक्सचेकर मतलब गवर्नमेंट की ट्रेजरी को कितने का नुकसान हुआ है। आपको 5 लाख भरने थे और आपने नहीं भरे, और आपको 500 रुपए भरने थे और नहीं भरे, गवर्नमेंट का ज्यादा लॉस कहाँ पे हुआ है जब आपने 5 लाख नहीं भरे तो एक्सचेकर का मतलब है गवर्नमेंट ट्रेजरी, गवर्नमेंट के तिजोरी में कितना पैसा आने वाला था, जो नहीं आया वो देख के आपको क्या किया जाएगा, ये चार्ज लगाया जाएगा। सो प्रोसीजर ऑफ कंपाउंडिंग, आई थिंक प्रोसीजर ऑफ कंपाउंडिंग इज देयर इन सेपरेट चार्ट, बट लेट अस चेक आउट इट हियर, क्योंकि ये आसान है समझने के लिए। द प्रोसीजर फॉर व्हाट कंपाउंडिंग, हमने प्रोसीजर फॉर कंपाउंडिंग अंडर कंपनी लॉ देखा था, अभी यहाँ पे देखेंगे। द एप्लीकेशन टू बी मेड टू द कंपाउंडिंग अथॉरिटी ईदर सू मोटो और ऑन बीइंग एडवाइज्ड टू कंपाउंड एज पर द फॉर्मेट गिवन, वही था, एक तो हम खुद जाएंगे या हमें अगर बोला गया तो हम जाएंगे। एवरी एप्लीकेशन फॉर कंपाउंडिंग ऑफ एनी कॉन्ट्रावेंशन अंडर दिस रूल शैड बी मेड इन फॉर्म ए, लिखना मेरा रह गया, अलॉन्ग विद फीस ऑफ ₹5,000। कंपाउंडिंग अगर करना है तो आपको फॉर्म ए भरना, ए मतलब वन भरना पड़ता है, और आपको ₹5,000 का ड्राफ्ट साथ में जोड़ना है। द कंपाउंडिंग अथॉरिटी मे कॉल फॉर एनी इन्फॉर्मेशन और रिकॉर्ड एंड डॉक्यूमेंट्स रिलेटिंग टू कंपाउंडिंग ऑफ प्रोसीडिंग, and the compounding authority shall pass an order of compounding after affording opportunity of being heard to the concerned party not later than 180 days. ye simple procedure hai, ye samajhne ke liye aasan hai. First one, you have to apply, you have to file form 1, then you have to pay ₹5,000, then the authority may call for information, aapse wo zyada paper information record mangegi, and then it will pass the order within 180 days after giving the opportunity of being heard. The enforcement directorate is of the view that the proceeding initiated before it relates to a serious contravention, suspects of money laundering, terror financing, common sense, and affecting sovereignty and integrity of the nation, the compounding authority shall not proceed. Now, this is common sense that if the offense which you are going to appropriate adjudicating authority, kone love puch raha hai. 5 मिनट पहले हमने देखा, एक तो वो डायरेक्टरेट ऑफ एनफोर्समेंट के लोग होते हैं, नहीं तो वो आरबीआई के लोग होते हैं। लव वेदर वी हैव गॉन थ्रू द अर्लियर टेबल और टू टेबल्स, वहां पे हमने ये अथॉरिटी देखे थे। ये मिस्टर लव है या मिस लव है, यही मैं, मुझे मालूम नहीं है। ये लव इज इन द एयर वाला लव है, ये बोल नहीं रहा है। तो पॉइंट ये था दैट इन्फोर्समेंट डायरेक्टर को अगर लगता है कि अगर ये सीरियस मामला है, ये मनी लॉन्ड्रिंग वाला मामला है, तो कॉमन सेंस ही अथॉरिटी शैल नॉट प्रोसीड, वो कुछ नहीं करेगा। देन द मैटर एंड शैल रेमिट द केस टू द एप्रोप्रिएट एडजुडिंग अथॉरिटी फॉर एडजुडिकेशन कॉन्ट्रावेनिंग द सेक्शन 13 ऑफ फेमा। दिस इज द न्यू पॉइंट, ये क्या नहीं देगा आपको, आपको ये नहीं करेगा कंपाउंडिंग अगर ये प्रॉब्लमेटिक सिनेरियो है तो, और इट विल बी सेंड टू द एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी, तो प्रॉपर आप पर केस चलेगा ये कंपाउंडिंग वाला मामला अगर सीरियस नेचर का है तो। हैव यू गॉट दिस पॉइंट? दिस इज रिलेटिवली इजी। ओके, सो नेक्स्ट पार्ट, द नेक्स्ट पार्ट ऑफ प्रोसीजर इज वेयर द कॉन्ट्रावेंशन ऑफ कम when the contravention is compounded before the authority or any authority under section 16, no inquiry shall be held for adjudication. वो हमें मालूम है कि एक बार वो होता है तो उसकी फिर से इंक्वायरी नहीं होगी। And where the compounding of any contravention is made after making of complaint under so and so shall be brought by the authority specified in the rule 4 or 5 writing to the notice of the new authority. And on such notice, the compounding of contravention being given, the person to whom the contravention is so compounded shall be discharged. इतना लंबा लाइन लिखा है, उसका जो क्रक्स है वो लास्ट लाइन में है, the party will be discharged. तो इनडायरेक्टली हमने देखा है कि उस पर इंक्वायरी भी नहीं होगी और उसे क्या किया जाएगा, डिस्चार्ज किया जाएगा। सो दिस इज द सिंपल प्रोसीजर ऑफ कंपाउंडिंग अंडर फेमा। नाउ पेमेंट ऑफ अमाउंट कंपाउंडेड एंड सर्टिफिकेट ऑफ कंपाउंडिंग, हमने देखा था इन कंपनी लॉ वी हैव द प्रोविजंस फॉर गेटिंग द ऑर्डर ऑफ कंपाउंडिंग, यहाँ पे उसे बोला गया है सर्टिफिकेट ऑफ कंपाउंडिंग, दोनों का मतलब वही है। द सम फॉर विच द कॉन्ट्रावेंशन इज कंपाउंडेड एज स्पेसिफाइड इन द order of compounding shall be paid in demand draft favoring the compounding authority within 15 days from the date. ये 15 दिन में देना है। वहाँ पे हमने देखा था in company law as prescribed by the authority, जितने दिन में भरना है company law में वो authority बोलेगी, यहाँ पे बोला है वो 15 दिन में भरना है।
In case a person fails to pay the sum compounded within the time specified, shall be deemed to have never made an application for compounding. इसका मतलब आपको वो नोटिस दिया और बोला है कि 5 लाख रुपए भरो, आपने वो 15 दिन में नहीं भरे तो पूरा कंपाउंडिंग जो किया था वो कैंसिल हो जाएगा और आप पर अलग से केस किया जाएगा. ओके, देन ऑन द रिलाइजेशन ऑफ सम ऑफ सच कॉन्ट्रावेंशन कंपाउंडेड, सर्टिफिकेट इन दिस रिगार्ड शैल बी इशू. कॉमन सेंस है ये, कोई तो बोल रहा है, अशिता गोयल बोल रही है, कंपाउंडिंग सीम्स टू बी द वन स्टॉप सॉल्यूशन फॉर एवरी प्रॉब्लम, वेरी गुड. तो कंपाउंडिंग का असल मतलब है, अशिता को समझ आया कि एक बार पैसा भरो और पूरा अपना प्रॉब्लम क्या करो, खत्म करो. और हमें मालूम है एवरी ऑफेंस इज नॉट कंपाउंडेबल. ये सब लॉजिक सही है. ये कब एप्लीकेबल होगा? जब हमने कंपाउंडिंग वाला फाइन ओनली या फाइन और इम्प्रिजनमेंट और फाइन और इम्प्रिजनमेंट और बोथ ऐसे टाइप का काम किया है, तो ही ये क्या हो जाएगा, एप्लीकेबल हो जाएगा. नाउ द सेकंड पार्टीज इज अपील टू स्पेशल डायरेक्टर अपील्स. तो ये अगर कंपाउंडिंग किया, हमने पीछे देखा था कि कंपाउंडिंग वाला जो मामला है उसमें कंपनी लॉ में हम अपील नहीं कर सकते. यहाँ पे पॉइंट है, वी हैव द अपील प्रोविजंस. चेक आउट, यहाँ पे ही देखो अपील के प्रोविजन समझने के लिए सिंपल है. लेट अस स्टार्ट विद द लोअर रैंक फर्स्ट. व्हाट इज दैट? द एडजुडिकिंग अथॉरिटी, दैट इज असिस्टेंट डायरेक्टर ऑफ एनफोर्समेंट और डिप्यूटी डायरेक्टर ऑफ एनफोर्समेंट, ये सब लोगों ने आपको एडजुडिकेट किया है. एडजुडिकेट किया मतलब क्या किया? That they have decided that you have to pay so and so amount as the fees for the same. Now you can appeal to the tribunal in 45 days. तो पहला था special director appeal. अभी हमने ये देखा है कि आपको special director appeal के पास जाना है 5,000 रुपये भरने, और उसके बाद आपको appellate tribunal के पास जाना है 45 दिन में, और उधर भी ये आपको form भरना है. Sorry, वो पिछले गड़बड़ हुआ था, मैंने form 1A वन बोला था, वो फॉर्म वन यहाँ का है, स्पेशल डायरेक्टर ऑफ अपील वाला. स्पेशल डायरेक्टर ऑफ अपील के पास जाना है तो आपको फॉर्म वन भरना है, और अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास घर जाना है तो आपको फॉर्म टू भरना है 5,000 रुपए के साथ. दोनों काम करने हैं विद इन 45 डेज. सो दिस इज द प्रोविजन फॉर अपील अंडर द एनेक्टमेंट. ये फेमा वाला पार्ट समझ आ रहा है ऐसा मैं समझ रहा हूँ, क्योंकि इसमें कुछ ज्यादा बड़ा नहीं है. एक बार हमने कंपनी लॉ वाला लॉजिक सीखा तो ये स्टोरी वही है. अपील टू द अपीलेट ट्रिब्यूनल, theoretical part is there. Okay, so let us switch to next slide. Yeah, appeal ka hi part hai. Now the real part is consent orders under SEBI, Securities Contract Regulation Act and Depositories Act. Yeah, अलग अलग लोग अलग क्वेश्चन पूछ रहे हैं. जो आपने पूछा है वो मैं अभी एक 10 मिनट में ब्रेक दूंगा, तो ब्रेक के टाइम पे हम ये डिस्कस करेंगे जो आपके क्वेश्चन है. अभी सिर्फ ये कंसेंट ऑर्डर का एक बार आउटलाइन देख लेते हैं. Let us check out the consent orders outline and then we'll go for the questions. तो उल्टा करते हैं, पहले क्वेश्चन देखते हैं और फिर ब्रेक लेते हैं. क्वेश्चंस क्या है? Compounding seems to be one stop. ये हो गया. Fees refundable if one case or judgment in our favor. ये judgment नहीं हो रहा है, ये appeal में क्या हो रहा है, सिर्फ आप challenge कर रहे हो तो आपको पैसे भरने नहीं है, वो आपको refund का part नहीं है. Companies Act decision is final and we cannot appeal. In FEMA we can appeal. Yes, क्योंकि यहाँ पे वो compounding के बजाय वो वहाँ पे बोला था prosecution के लिए आपका case चल रहा है. Which is more important? ऐसा कुछ नहीं, paper में वो भी आ सकता है, paper में ये भी आ सकता है. और Companies Act decision is final, वो बार बार वही आ रहा है. और अभी कोई तो लोग एक सेकंड. Sir, this is your last class or you will take class on 23rd. ये डॉट डॉट पूछ रहा है, 23rd को क्लास होगा क्या? भाई तू बोलता है तो मैं लेता हूँ, तू नहीं बोलता तो जाने दो. सो मिस्टर डॉट डॉट, आर यू इंटरेस्टेड इन नेक्स्ट लेक्चर और वेदर दिस शुड बी द लास्ट क्लास? इट इज शोइंग इन इन्फो. काय का इन्फो? विच इन्फो यू आर टॉकिंग अबाउट? मुग्धा बोल रही है, सर शेड्यूल इज ऑलरेडी गिवन ऑफ योर नेक्स्ट लेक्चर. वो मुझे मालूम है, देयर विल बी लेक्चर ऑन 23rd आल्सो. मैं मजाक में बोल रहा हूँ भाई, तू आंसर मत दे, मुझे मालूम है 23rd को अपना और एक क्लास है. तो लेट अस चेक आउट द कंसेंट ऑर्डर, एक बार नजर मारते हैं और फिर एक 10 मिनट का ब्रेक लेते हैं. सो लेट अस चेक आउट द लॉजिक ऑफ कंसेंट ऑर्डर. 2 मिनट पहले हमने बात की
दैट द वर्ड्स आर कंफ्यूजिंग. मैं भी जब स्टूडेंट था वो इनिशियल पार्ट में दैट कैन बी टेकन एज अ प्रॉब्लमेटिक पार्ट बिकॉज इन सम केसेस यू आर टॉकिंग अबाउट कंपाउंडिंग, इन सम केसेस यू आर टॉकिंग अबाउट कॉम्पोजिशन, इन सम केसेस यू आर टॉकिंग अबाउट सेटलिंग द डिस्प्यूट वेयर ऑल द इंटेंशंस आर सेम इन एवरी केस. तो एक नया पॉइंट देखते हैं और फिर ये बात खत्म करते हैं. नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट सेबी. फर्स्टली वी डिस्कस कंपाउंडिंग अंडर कंपनी लॉ. Secondly, we discuss compounding under FEMA, and now we are talking about compounding under Securities Exchange Board of India. So let us have a basic look. So SEBI means Securities Exchange Board of India, which was first established in 1988 as non-statutory body for regulating the securities market, and it became the autonomous body in 1992 when SEBI Act was passed in Indian Parliament, and more powers were given through the ordinance. ये हमें मालूम है. हमारे ज़माने में जब मैंने ये पढ़ा था, तो वो कंट्रोलर ऑफ कैपिटल इश्यूज था, CCI. कंट्रोल ऑफ कैपिटल इश्यूज ये 1990 के बाद बन गया SEBI. तो दोनों का इंटेंशन वही था, टू हेल्प द कॉमन इन्वेस्टर एंड टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स इन द सिक्योरिटीज मार्केट. पारुल इज आस्किंग, सर व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन कंसेंट ऑर्डर एंड सेटलमेंट प्रोसीडिंग. पारुल मैडम, वी हैव जस्ट स्टार्टेड दिस पार्ट, वी आर गोइंग टू चेक इट आउट इन डिटेल इन नेक्स्ट हाफ एन आवर, द कंसेंट ऑर्डर एंड द सेटलमेंट. अगर अभी जनरल आपके लिए ये बोल देता हूँ कि सेटलमेंट प्रोसीडिंग ये कॉमन वर्ड है, ये कंसेंट ऑर्डर के लिए भी, कंपाउंडिंग के लिए भी, सबको मिला के एक नॉर्मल नाम होता है सेटलमेंट प्रोसीडिंग. बट द वर्ड्स दैट आर टू बी यूज्ड व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट सेबी डिफर्स बेस्ड ऑन व्हाट आर द सिचुएशंस प्रॉम्प्टिंग फॉर सच कंसेंट ऑर्डर और कंपाउंडिंग. कंसेंट ऑर्डर में भी सेटलमेंट ही होता है, कंपाउंडिंग में भी सेटलमेंट ही होता है. सेटलमेंट ये कॉमन नाम समझ सकते हैं हम सभी प्रॉब्लम के लिए. सिर्फ हम क्या चीज़ होने पर कंसेंट ऑर्डर मांग रहे हैं या सेटलमेंट मांग रहे हैं, उसके हिसाब से वो स्टोरी क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है. इन एवरी केस द इंटेंशन इज द सेम, दैट वी वॉन्ट टू सेव अवर टाइम एंड एनर्जी, एंड वी आर इंटरेस्टेड इन पेइंग अप द फाइंस. सो लेट अस गो टू द. So objective of SEBI is, as an entity in the market, SEBI works in for the following objective. First one, in order to develop the securities market, to promote the investors' interest, and lastly, to make the rules and regulations for securities market. So yahan se apna kaam chalu hota hai, that whenever there are rules and regulations for security market, common sense, wahan pe contravention hoga, aur rules aur regulation ka contravention hoga, to aage chalke ye consent order wala kaam hota rahega. Someone is asking, mediation is governed by arbitration or civil procedure. Very good. ये भाई ने अच्छा question पूछा है, क्योंकि mediation arbitration के हिसाब से ही चलता है, civil procedure के हिसाब से ही चलता है. ऐसा बोलना सही नहीं है, क्योंकि mediation के लिए अलग से rules है. This is the next part of our discussion, that how the mediation is governed. But logic ये है, mediation का principle है वो arbitration जैसा ही है. क्या हमने फैक्ट्रीज एक्ट पढ़ा है लेबर लेजिस्लेशन में? हैव यू लर्न फैक्ट्रीज एक्ट इन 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 यूअर IGL? आई थिंक ऐसा कुछ तो नया सब्जेक्ट आ गया वो, इकोनॉमिक एंड सॉरी इंडस्ट्रियल एंड जनरल लॉ. तो वहाँ पे फैक्ट्रीज एक्ट में हमने शायद से ये मेडिएशन वाले प्रोविजन देखे होंगे. तो ये जिसने क्वेश्चन पूछा था IGL, तो भूल गया मैं उसका नाम क्या है. तो किसने तो पूछा था कि मेडिएशन इज गवर्न्ड बाय आर्बिट्रेशन और सिविल प्रोसीजर. तो हमें बाद में पता चलेगा कि ये इन दोनों के बजाय ज्यादा पास जाने वाला है फैक्ट्री एक्ट के मेडिएशन वाले की तरह. अल्टरनेटिव डिस्प्यूट वाले में जो शुरुआती पार्ट होता है उसमें ये कवर होगा. सो वी विल गो इट एट अ लेटर पॉइंट. लेट अस फिनिश दिस इंट्रोडक्टरी पार्ट एंड देन वी विल गो फॉर द ब्रेक. सो अंडर द सेबीज एक्ट, SCRA एक्ट एंड डिपॉजिटरीज एक्ट, अभी ये तीनों एक्ट हम कंबाइन मैनर में देख रहे हैं. सेबी एक्ट इन्वेस्टर प्रोटेक्शन के लिए, SCRA स्टॉक एक्सचेंज के रेगुलेशन के लिए, डिपॉजिटरी एक्ट डिपॉजिटरी के रेगुलेशन के लिए. देर आर टू काइंड ऑफ एनफोर्समेंट एक्शन. तो ये जो रूल्स एंड रेगुलेशंस बने हैं इनको अगर हमें फॉलो करना है, तो ये रूल्स एंड रेगुलेशन के लिए अपने हाथ में एनफोर्समेंट एक्शन दो टाइप के. फर्स्ट वन एडमिनिस्ट्रेटिव और सिविल एक्शन, एंड सेकेंड वन क्रिमिनल एक्शन. ये लगभग पहले जैसा ही है. वी हैव ऑलरेडी सीन दिस एज वॉट सिविल टाइप ऑफ रॉन्ग एंड क्रिमिनल टाइप ऑफ रॉन्ग. So when we are dealing in SEBI, SCRA or depository, we are talking about civil actions or criminal action. Now check out, this is the basic diagram. Ye apne dimag mein pakka chipkao. That the civil actions are those
which include issuing of directions as remedial orders, cease and desist order, suspension or cancellation of certificates, and imposition of monetary penalties under the respective statute, and actions pursued or defended in the court of law or tribunal. आराम से समझो, एक होते हैं सिविल एक्शन, जिसमें पहला आ गया इशूइंग डायरेक्शन. द ऑथोरिटीज आर गोइंग टू इशू न्यूमरस काइंड ऑफ डायरेक्शन, जैसे कि फर्स्ट वन व्हाट, रेमेडियल ऑर्डर, जो भी आपने प्रॉब्लम क्रिएट किया है उसको रेमेडी करने के लिए ऑर्डर. सेकेंडली सीज एंड डेजिस्ट ऑर्डर, ये जो आपने गड़बड़ी करके फायदा कमाया है वो पैसा वापस करो और ऐसा वापस ना करो, इसका ऑर्डर. थर्ड वन सस्पेंशन और कैंसलेशन ऑफ सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन. वी आर अवेयर दैट 1000 काइंड्स ऑफ इंटरमीडिएटरीज आर देयर वर्किंग इन सिक्योरिटीज मार्केट, एंड एज पर द सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडियाज numerous regulation, everyone should get certain kind of registration from the authorities. आपको broker बनना है, sub broker बनना है, merchant banker बनना है, कोई भी intermediary बनना है, तो आपको वो पहले certificate लेना पड़ता है. Now the civil action of the authorities means or include suspension or cancellation of certificate. तो एक तो आपका एक particular period के लिए, एक साल के लिए आपका broking का, brokerage firm चलाने का license cancel हो सकता है, या दूसरे खिलाड़ियों में वो पूरा का पूरा कैंसिल ही हो सकता है. ऐसे टाइप के ऑर्डर को कहा जाता है सिविल एक्शन. हैव यू हर्ड अबाउट दिस काइंड ऑफ सिविल एक्शंस? अरे ये लाइसेंस रद्द करना, उसको पेनल्टी लगाना, ब्रोकर को लग गई, क्या ऐसा हमने सुना है? यस, ये हमने सुना है. ऑल दीज आर टर्म्ड एज व्हाट, सिविल एक्शंस अंडर सेबी एंड एक्शन पर्सूड और डिफेंडिंग इन द कोर्ट ऑफ लॉ. तो ये नॉर्मल वाले हो गए सिविल. Now the next part is criminal actions involving initiating a prosecution proceeding against the violators for complaints before the criminal court. यहाँ पे नई position आ गई. The more severe offences are there under the criminal part. So common sense है, criminal court में आप पर case होगा, indirectly आप jail जाओगे. You getting the point? So normally no imprisonment is there under civil action. आपको jail में नहीं डालेंगे, मगर आपको कोई तो पेनल्टी लगाएंगे, मॉनेटरी पेनल्टी, या आपका लाइसेंस कैंसिल करवाएंगे. ऑल दीज थिंग्स आर गवर्न्ड अंडर द सिविल एक्शन. फिर से एक बार देखो क्या क्या देखा हमने, दैट व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट सिविल एक्शन, तो एक तो सस्पेंशन एंड कैंसलेशन ऑफ सर्टिफिकेट होगा, मॉनेटरी पेनल्टी होगी, वगैरह वगैरह. ये सब काम किसके हुए? सिविल के. कोई तो बोल रहा है डेजिस्ट ऑर्डर क्या होता है? समवन इज आस्किंग व्हाट इज डेजिस्ट ऑर्डर. डेजिस्ट ऑर्डर मींस हम वापस से फिर से ऐसा नहीं करेंगे, ऐसा लिख के देते हैं, तो ये हो गया डेजिस्ट वाला ऑर्डर. तो ये सब मामले कौन से टाइप के हुए? सिविल एक्शन. एंड व्हेन द ऑफेंसेस आर ऑफ सीवियर नेचर, तो आपके खिलाफ क्या हो सकता है? क्रिमिनल एक्शन हो सकता है. नाउ द सिंपल पॉइंट, किसने तो पूछा था, सेटलमेंट विद द सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया एंड अदर्स. वो अभी हमने देखा, जब हम सेबी बोलते हैं तो नॉर्मली हम सेबी SCRA डिपॉजिटरी वो मिला के ही नाम बोल रहे हैं. सो सेटलमेंट विद सेबी फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव एंड सिविल मैटर्स is covered under the provisions of consent order, and the criminal matters are governed under compounding. तो क्या ये एक बेसिक फर्क समझ आया? कंपनी लॉ वाले जो वर्ड यूज किए जाते हैं और अपने वाले यूज किए जाते हैं उसमें. Are you getting the point? यहाँ पे नया कौन सा वर्ड आ गया है? Consent order, जो कहाँ पे नहीं था, कंपनी लॉ में नहीं था, तो यहाँ पे आ गया सेबी में. एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर कवर हो जाएंगे कंसेंट ऑर्डर में, और सेबी के क्रिमिनल मैटर कहाँ पे कवर हो जाएंगे? कंपाउंड. वी आर ऑलरेडी अवेयर वेदर ऑल क्रिमिनल मैटर्स आर कंपाउंडेबल. आपको क्या लगता है, हर क्रिमिनल मैटर कंपाउंडिंग हो सकता है? क्वेश्चन में ही आंसर है, हर क्रिमिनल मैटर नहीं हो सकता. उसमें भी बाइफरकेशन आएगा, कंपाउंडेबल कौन सा और नॉन कंपाउंडेबल कौन सा, बट दैट वी विल डिस्कस आफ्टर द ब्रेक. क्या यहाँ तक समझ आया कि सेबी के मामले सिविल वाले कंसेंट ऑर्डर में जाएंगे, और क्रिमिनल मामले दो पार्ट में जाएंगे, कंपाउंडेबल एंड नॉन कंपाउंडेबल. ओके, लेट अस चेक आउट द नेक्स्ट स्लाइड. काफी बड़ा है या छोटा है? ठीक है, पहले ये छोटा वाला पार्ट खत्म करते हैं और फिर 10 मिनट का ब्रेक लेते हैं. सो लेट अस गो विद द बेसिक लॉजिक ऑफ कंसेंट ऑर्डर. So consent order means an order that settles the administrative and the civil proceedings between the regulator and the person, that is the party,
may prima facie be found to have violated the security law. Yeah, may malum hai. It is nothing but what settlement of administrative or civil proceeding between the regulator and a person. Prima facie, जिसमें क्या है violation of what security law है. Okay, so it may settle all disputes or reserves an issue or claim or it, but it must precisely state what issues or claims are being reserved. Reserve मतलब वो side में रखना जिसका मामला खत्म हुआ है. तो ये हम देखेंगे. कोई तो बड़ा question पूछ रहा है वीणा. In Companies Act, only criminal offences are compoundable. In securities law, both civil and criminal are compound. गड़बड़ मत कर वीणा. दो मिनट पहले हमने देखा कंपाउंडिंग वाला प्रोविजन. हमने क्या देखा? कंपाउंडिंग यूज किया जाता है क्रिमिनल के लिए और सिविल के लिए जाता है यूज वर्ड कंसेंट ऑर्डर. तो सिविल के लिए हमेशा कंसेंट ऑर्डर ही है और क्रिमिनल के लिए ही कंपाउंडिंग है. मगर क्रिमिनल का हर मामला कंपाउंडेबल होगा या नहीं होगा ये डिपेंड करता है. वीणा, हैव यू गॉट द पॉइंट? ओके. वो जो चार्ट है वो चार्ट इसलिए बना है, वो दिमाग में पक्के डालो कि वो ये कंफ्यूजन बाद में नहीं होगा. So the consent order may or may not include the determination that while it, that is a violation whether it has occurred or not. तो आपने गलती की है कि नहीं की है इसकी डिस्कशन करने के बजाय पैसा भर के मामला खत्म करो. That is the basic crux. The concept of consent order has been derived from the success of United States Securities and Exchange Commission's orders in resolving the dispute. वो हमने यहाँ से कॉपी कर लिया है. So USSEC settles around 90% of administrative action with consent order. America में ये normal है कि आपने procedural कोई तो default किया है civil वाला और उसके आपने पैसे भर के मामला खत्म किया. It can also slap penalties on defaulters without taking the recourse to the long drawn litigation. ये हमने देखा है. The very intention itself is to avoid the long drawn intention. ये मामला खींचना नहीं है इसलिए तो हम क्या कर रहे हैं, हम कंपाउंडिंग कर रहे हैं. मगर इसका नाम यहाँ पे है कंसेंट ऑर्डर. सो द ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस कंसेंट ऑर्डर इज टू रिड्यूस द रेगुलेटरी कॉस्ट विच कैन फर्दर हेल्प इन सेविंग टाइम एंड एफर्ट्स ऑफ सेबी विच वॉज अर्लियर कंज्यूम टू परस्यू एनफोर्समेंट एक्शन. अनदर मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ द कंसेंट ऑर्डर इज टू प्रोवाइड फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ वाइडर एरिया ऑफ एनफोर्समेंट एक्शन टू अचीव द ट्विन गोल्स ऑफ एप्रोप्रिएट सैंक्शन एंड डिटरेंस विदाउट रिसोर्टिंग अ लॉन्ग ड्रॉन लिटिगेशन बिफोर सेबी. ये सब थ्योरेटिकल पार्ट है. दो सिनेरियो देखते हैं. फर्स्ट वन, कंसेंट ऑर्डर व्हेन एडजुडिकेशन प्रोसीडिंग्स आर पेंडिंग, एंड सेकंडली द कंसेंट ऑर्डर वेयर एडजुडिकेशन प्रोसीडिंग्स आर नॉट पेंडिंग. मींस ये सू मोटो वाले हो गए. तो पहले कंसेंट ऑर्डर मिलने का चांस है जब आपके ऊपर ऑलरेडी केस चालू है, और दूसरा है अदर केसेस. अदर केसेस मतलब केस चालू नहीं है, आप खुद जाके बोल रहे हो कि हमें क्या करो कि ये कंसेंट दो. ओके, कंचन कृष्ण कुमार बोल रहा है सर टुडे अनदर क्लास इज एट 11. यस कृष्ण कुमार, सो मैं अभी आपको एक 5 मिनट का ही ब्रेक देता हूँ. मैं कुछ चाय पीता हूँ और फिर हम जरा थोड़ा स्पीड में ये वाला पार्ट क्या करेंगे, खत्म करेंगे. सो इज दैट ओके? 11 से पहले छोड़ता हूँ तुमको, टेंशन मत लो. ओके, 11 बजे कौन सा लेक्चर है? सिक्योरिटी ऑडिट का है ना, आई थिंक. Yes, okay. Deterrence मतलब वो वापस फिर से ना करे. Love is asking what is sanction. Sanctions means authorization. Deterrence means what? Prohibiting or not allowing the person to do the same thing again. Okay, so let us have a break of 5 to 10 minutes and then we'll go forward next part in the lecture. चलो चाय पी के आते हैं और फिर बात करते हैं.
हेलो। शैल वी स्टार्ट? हाँ लेट अस स्टार्ट विद द लास्ट पार्ट ऑफ द डिस्कशन, द ऑब्जेक्टिव ऑफ कंसेंट ऑर्डर टू रिड्यूस द रेगुलेटरी कॉस्ट एंड सेविंग टाइम एंड एफर्ट्स। एंड देर आर टू पॉसिबिलिटीज। फर्स्ट वन, getting a consent order when the adjudication proceedings are pending. And second one, the other case. Other case means you are acting at your own suo motu for getting the consent order. Okay, let us check out the procedure where the adjudication proceedings are pending. Let us go one by one because you can have question on this part. So if a party against whom an adjudication proceeding is pending proposes passing of a consent order, the proposal may be referred to a high powered committee. बाद में हम देखेंगे, इसे बोला जाता है high powered authorizing committee, HPAC या HPC। ये आ गए नए लोग, consisting of रिटायर्ड जज ऑफ हाई कोर्ट एंड टू अदर एक्सटर्नल एक्सपर्ट्स। ये नया पॉइंट आया, द अथॉरिटी यहाँ पे जो डिसाइड करेगी कि आपको ये कंसेंट ऑर्डर मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ये वाला पार्ट कवर करेगा हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज और दो एक्सपर्ट्स। एक सेकेंड, एक मिनट। हाँ, ये रवि वर्मा सर ने बोला है 11:45 को चालू होगा, ठीक है, उससे पहले हम खत्म करेंगे 10-15 मिनट का ब्रेक देके 11:30-11:30 बजे तक, मतलब आपको सफिशिएंट टाइम मिलेगा बीच में। अचिता गोयल, इज दैट ओके? खाना खाने को छुट्टी मिलेगी, तुझे टेंशन मत ले। ओके, सो वी आर टॉकिंग अबाउट HPAC, द हाई पावर्ड एक्सपर्ट कमिटी। तो ये बाहर के दो एक्सपर्ट लोग आए, बाहर के रिकॉर्ड के लोग आए, ये है हाई कोर्ट का रिटायर्ड जज और दो एक्सपर्ट। नाउ दिस कमिटी विल कंसीडर द प्रपोजल ऑफ कंसेंट एंड इट विल कंसीडर द रिक्विजिट वेवर्स बाय द पार्टी, द फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस ऑफ द केस, मटेरियल अवेलेबल ऑन रिकॉर्ड एंड अदर फैक्टर्स। तो इनडायरेक्टली ये डायरेक्ट गवर्नमेंट का कोई अथॉरिटी ये आपका डिसाइड नहीं कर रहा है कि आपको कैसे कंसेंट ऑर्डर देनी है, आपने जो ऑफेंस किया है उसको कैसे कंसेंट देना है। उसके लिए बोला गया है कि पहले ये कमिटी के पास मामला जाएगा, कमिटी ये सब मामले चीजें देखेगी, एंड वेयर द कमिटी फाइंड्स दैट अ टर्म ऑफ पासिंग ऑफ कंसेंट ऑर्डर इज इनएडिक्वेट, इट मे आस्क द पार्टी टू रिवाइज द कंसेंट टर्म, एंड द कंसेंट टर्म फाइनलाइज्ड बाय द कमिटी एंड एग्रीड बाय द पार्टी shall be forwarded to adjudication officer for passing a suitable order in the line of consent terms. So, यहाँ पे एक नया point रखो आपको के सामने, that in earlier provisions of company law system ये था कि हम regional director के पास जाते थे through ROC, अपना केस बोलते थे और regional director आपको order देता था। Whether that was compounding under company law, yes, that was normal compounding. Now here, now outsiders technical are in also involved in deciding the consent part. So high court ka judge aur do bahar ke log, in logo ki committee baithi hai, aapka jo application wahan pe ja raha hai wo kya kiya jayega, inke paas pehle jayega committee, wo puri facts dekhegi, material dekhegi, agar koi papers kam hai to aapse mang legi, and the consent term finalized by the committee and agreed by the party shall be forwarded to adjudicating officer. So iska matlab ye hai, the adjudication officer has not any direct say in such type of compounding, but the consent term should be finalized by the committee. So yahan pe scenario ye hai ki jo pehla party hai, mera diagram nikalna reh gaya, party pehle kiske paas jayega, ये HPAC के पास जाएगा, और ये HPAC वाले लोग कहाँ पे जाएंगे, फिर अपना रिपोर्ट लेके जाएंगे एडजुडिकेटिंग ऑफिसर के पास। हैव यू गॉट द पॉइंट? दिस इज द
new type of system when we are talking about getting consent, in this case the approval of the authorities under SEBI. क्या ये समझ आ रहा है? ये traditional तरीका है या ये थोड़ा अलग है consent order का? Okay, तो consent order में sequence है, हम पहले HPSC के पास जाएंगे, HPSC अपना recommendation authority को देगा और फिर authority उसे क्या करेगा? Finalize करेगा. ये लोग क्यों बीच में आ गए? हमें मालूम है that SEBI itself is there for the sake of protecting the investors' interest. और ये इन्वेस्टर इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए ये बाहर के दो एक्सपर्ट और एक हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट का रिटायर्ड जज, ये लोग बीच में आ गए. अब प्रोसीजर इन अदर केस, ये तो पहला केस कौन सा था? द फर्स्ट केस वाज फॉरवर्ड द प्रोसीजर वेयर एडजुडिकेशन प्रोसीडिंग्स आर पेंडिंग. एडजुडिकेशन ऑफिसर के पास हमने क्यों भेजा? क्योंकि ये एडजुडिकेटिंग प्रोसीडिंग पेंडिंग है, वो केस चल रहा है और केस चल रहा है उसके बीच में हम ये कंसेंट ऑर्डर की बात कर रहे हैं. Now the second case is for other case means ये सू मोटू वाला भी हो सकता है. यहाँ पे जरा अच्छे से नजर मारते हैं. Proceedings in another case suggest, now check out that when any person who is notified or who has a reasonable grounds to believe that a civil or administrative proceeding may or will be instituted against him or any party to a proceeding already instituted may at any time propose in writing along with requisite waivers for the offer of consent. So in first part the case was running, ye dusre mein case shuru nahi hua hai, magar party ko who is notified or has a reasonable ground to believe, party ko khud ko malum hai ki usne kuch to piche gadbadi ki hai ki uske upar civil ya administrative case ho sakta hai, to ye khud hi aadmi kya kar raha hai, ye consent order mang raha hai. The party who is notified or who has reasonable ground to believe that the criminal proceeding, ye totally naya point hai, yaad rakho, this is not there in the earlier part. Humne kya dekha tha? The traditional bifurcation suggests that consent order means, is ek baar dekho, consent order kahan pe aata hai? Civil mamlon mein aata hai, humne dekha tha. Aur criminal mamlon mein kya aayega? Are consent order agar civil mein aata hai to criminal mein kya aayega? What is the way out when you are going to have file? Very good. Proceedings to hame malum hai wahan pe compounding aayega, magar ye consent order ki ek speciality hai that a person who is notified is reasonable ground to believe that a criminal proceeding may or will be instituted against before filing a criminal complaint. Now this is the crux of the story. Any criminal court proposes in writing along with the requisite waiver for the consent. To naya point samjho कि यहाँ पे पार्टी को लग रहा है कि उस पर क्रिमिनल केस हो सकता है. फिर से एक बार देखो कैसे होने के बाद, नोटिस आने के बाद ये उसको खुद ही लग रहा है, ये उसको खुद ही लग रहा है कि उसको ऐसा क्रिमिनल क्या हो सकता है, कंप्लेंट उसके खिलाफ हो सकता है, स्टिल ही विल गो फॉर द कंसेंट ऑर्डर. सो टेक्निकली द ओरिजिनल डायग्राम में हमने देखा था कि सिविल मामलों में कंसेंट होगा तो क्रिमिनल में कंपाउंडिंग होगा, मगर जब क्रिमिनल होगा ऐसे लगता है तभी भी आप क्या कर सकते हो? कंसेंट ऑर्डर ले सकते हो. दैट इज द वेरी इंपॉर्टेंट प्रोविजन अंडर द सेबीज एक्ट. हैव यू गॉट द पॉइंट? कि यहाँ पे क्रिमिनल केस हुआ नहीं है मगर पार्टी को लग रहा है कि क्रिमिनल केस हो सकता है तो उसके लिए क्या होगा? कंपाउंडिंग होगा. नाउ वेदर दैट कैन बी टेकन एज अ सिंपल वे आउट टू रेक्टिफाई यूअर क्रिमिनल एक्टिविटीज, क्या क्रिमिनल एक्टिविटी को सुधारने के लिए भी क्या ये वे यूज हो सकता है? Now that was the answer prior to 2018's amendment. अभी 2018 के एंड में ये प्रोविजन अमेंड हुए, हम बाद में डिस्कस करेंगे, तो ये क्रिमिनल वाला पार्ट जो है वो हर क्रिमिनल एक्टिविटी के लिए एप्लीकेबल नहीं रहेगा. इट माइट बी एप्लीकेबल फॉर पर्टिकुलर काइंड ऑफ एक्टिविटीज ओनली, वी विल चेक इट आउट एट अ लेटर पॉइंट, बट स्टिल राइट नाउ क्रिमिनल कंप्लेंट पर भी ये ऑप्शन अवेलेबल है. नाउ दे आर अप्रोचिंग द कमिटी, सो द कमिटी विल कंसिडर द प्रपोजल ऑफ कंसेंट with requisite waiver and fact and circumstances and take into account the factors, and the committee finds the terms of passing consent order inadequate, they may ask for the revising the term, and if committee agrees with the proposal, suitable consent terms shall be recommended to the panel of two whole time members who may pass a suitable order. So ye other cases mein humne dekha, the typical point in other case is
there is no adjudicating authority because case is not pending. पहले वाले में केस पेंडिंग था, इसलिए ये कमिटी ने अपना प्रपोजल उनको भेजा था. यहाँ पे भी केस पेंडिंग नहीं है, तो ये जो होल टाइम मेंबर के लोग हैं, वही क्या करेंगे? पास अ सूटेबल ऑर्डर विद अ व्यू ऑफ रिकमेंडेशन ऑफ कमिटी. तो इनडायरेक्टली जिन लोगों को आप अपनी साइड दिखाओगे, वही आपके लिए वो क्या देंगे? ऑर्डर देंगे. आर यू गेटिंग द पॉइंट? दिस इज द सिंपल प्रोसीजर. तो दोनों में फर्क ये था कि पहला एडजुडिकेशन पेंडिंग था, दूसरे में एडजुडिकेशन पेंडिंग नहीं है. लेट अस हैव अ ब्रीफ लुक ऑन व्हाट फैक्टर्स टू बी कंसीडर. ये हमने पहले देखा था. What factors are to be considered? Intention of violation, parties' conduct, presence of gravity of charge, history of non-compliance. क्या ये पहला हमने already देख लिया है? It was there under FEMA. ये हमने देखा था कि FEMA में भी लगभग ऐसे ही provision है that before passing off the order of consent, you have to consider these factors like whether the process which have been introduced is a violation to minimize the future violation, conditions necessary, compliances of enforcement, any other factor. ये सब points ध्यान में देते हुए ही only after going through all these factors. Let's check out one more important question. Consent order can be passed in respect of what all types of enforcement and remedial actions, including administrative proceeding and civil proceedings, that is under 11A, A, B, C, D, inquiry by the regulator, adjudicating rules, SCRA, depository or naya point aaya, civil matters pending before SAT and post. To ye ekdam consent order ka scope ekdam badh gaya. Ki consent order aapko mil sakta hai jab aapne CB ke provision override kiye ho, एडजुडिकेशन रूल को ओवरराइड किया हो, एससीआरए के ओवरराइड किए हो, डिपॉजिटरी के किए हो, या कोई सिक्योरिटीज अपीलेट ट्रिब्यूनल में आपका केस चालू है, ये हर चीज में क्या हो सकता है? कंसेंट ऑर्डर मिल सकता है. सो वेदर दैट इज अ गुड थिंग, यस, ये काफी सारे मटेरियल यहाँ पे कवर हुए. नाउ कंपाउंडिंग ऑफ एन ऑफेंस कैन कवर एप्रोप्रिएट प्रोसिक्यूशन केसेस. ये हमें मालूम है दैट बिफोर क्रिमिनल कोर्ट. कंपाउंडिंग जब बात हो रही है तो किसकी हो रही है? क्रिमिनल की हो रही है. और ये एडमिनिस्ट्रेटिव वाली बात हो रही है तो ये बात किसकी हो रही है? ये कंसेंट ऑर्डर की हो रही है. आर यू गेटिंग द पॉइंट? अरे ये थोड़ा थोड़ा समझ आ रहा है. ओके चलो तो आगे जाते हैं. सो दिस इज द केस ऑफ व्हाट गेटिंग द कंसेंट ऑर्डर. थोड़ा स्पीड बढ़ाते हैं, अगला लेक्चर कैंसिल हुआ है फिर भी ये वाला मामला इधर खत्म करते हैं. एनफोर्सेबिलिटी, दिस इज द स्टोरी. द कंसेंट ऑर्डर शैल बी बाइंडिंग ऑन ऑल द पार्टीज एंड इन प्लेस वेयर द पार्टी अंडरटेक्स एनी कंप्लायंसेस इट हैज टू कंप्लाई विद द सेम. कॉमन सेंस है, ऑर्डर में कुछ करने के लिए बोला तो वो करना पड़ेगा. इफ पार्टी फेल्स टू कंप्लाई द कंसेंट, फर्स्ट इनवाइट एप्रोप्रिएट एक्शन अंडर रिस्पेक्टिव स्टैट्यूट अगेंस्ट द पार्टी and revival of pending administrative and civil action. तो अगर आप वो proper follow नहीं कर रहे हो तो आपके ऊपर फिर से नए सिरे से case होने का chance है, क्योंकि आप वो consent order के term को follow नहीं कर रहे हो. Now we have not discussed the provisions of consent order procedures. कैसे करना है वो नहीं सीखा है, क्योंकि उसके और ये composition वाले compounding के लगभग procedure क्या है? Same ही. So we are going to check it out as common procedure for what? Settlement. तो कंसेंट ऑर्डर मांगने के लिए हमने छोटे प्रोविजन देखे, अभी हम देखें कंपोजिशन का पार्ट और फिर हम देखेंगे द कॉमन पार्ट एप्लीकेबल फॉर बोथ. नाउ कंपोजिशन ऑफ व्हाट सर्टेन काइंड ऑफ ऑफेंसेस. सो सेबी एक्ट 24A एंड 23N ऑफ एससीआरए वगैरह वगैरह और डिपॉजिटरी का 22A, ये सब कंपाउंडिंग के बारे में बात करते हैं. न्यूमरस प्रोविजंस इन द एक्ट व्हिच आर डायरेक्टली रिलेटेड टू कंपोजिशन. कंपोजिशन मतलब कंपाउंडिंग. Consent orders are not appealable, right? Ashita Goyal, zara 5 minute ruk, hum aage wahan pe ja rahe. So notwithstanding anything contained in the code of CRPC, any offence punishable, not being the offence punishable with imprisonment only, apni purani story, and with imprisonment and only fine, may either an institution of proceeding may be compounded by a securities appellate tribunal or a court before which the proceedings are pending. In a point I ये करने वाला आदमी कौन है? इट इज ईदर सिक्योरिटीज अपीलेट ट्रिब्यूनल और अ कोर्ट बिफोर विच द प्रोसीडिंग्स आर पेंडिंग.
So when we are talking about compounding of what criminal type of activities, जहाँ पे जो है वो imprisonment only वाले नहीं है और imprisonment and fine वाले नहीं है, इसका मतलब कौन से cover है? Criminal type of actions covering fine only, fine or imprisonment, or fine or imprisonment or both, ये वाले part को compound करने का power है securities appellate tribunal and a court before which such proceedings are going on. ये हमको मालूम है, ये लोग क्या कर सकते हैं, ये compound कर सकते हैं. Let's go to the next part. When composition of offence possible under SEBI's law, it can be seen from the section, ये हमने देखा है कि वो fine वाले ही offence वहाँ पे जा सकते हैं. Settlement proceedings applicable for composition of the offence. अभी ये आपको बोला है composition logic पीछे compounding का चालू है. So in SEBI law, the consent order or the settlement is significant has to be understood along with the other type of offences. So the event is serious, intentional violation process should not be completed till fact finding process is completed, whether by way of investigation or otherwise. The compounding of offence can take place after filing of criminal complaint by SEBI. So where criminal complaint has not yet been filed but envisaged, the process of consent order will be followed. वो हमने देखा है कि एक बार वो आप पे क्रिमिनल केस आ गया तो क्रिमिनल केस होने के बाद आप कंसेंट ऑर्डर के लिए नहीं जा सकते, मगर जब तक क्रिमिनल कंप्लेंट नहीं हुआ है तब तक आप कहाँ पे जा सकते हो? कंसेंट ऑर्डर तक जा सकते हो. तो ये एक अंदर का मैकेनिज्म है अच्छा, कि अगर जब तक केस फाइल नहीं होती तो आप ये मामले भी कहाँ से खत्म कर सकते हो? कंसेंट ऑर्डर से खत्म कर सकते हो. बट वंस द सूट इज देयर, द प्रोसिक्यूशन इज देयर, तो आपको ये ऑप्शन चला गया, फिर आपको कंपाउंडिंग में जाना पड़ेगा. So compounding under SEBI is CRA and depository. ये compounding वाला part देखेंगे. फिर से एक बार. The main objective of compounding of offence is to avoid the difficulty and the lengthy process of criminal prosecution. वो हमको मालूम है, for saving the time, money and rest of the thing. So if high powered advisory committee rejects the proposal, अभी ये नया point चालू हुआ. What we have seen that you have to apply to the HPSC and HPSC, the judge and the two expert panel, they are going to recommend your compounding. तो आप जिस तरीके से compounding करना चाहते हो या आपको ही proposal लिख के देना है, और ये proposal ये किसके हाथ में जाएगा? HPSC के हाथ में जाएगा. आप बोलोगे कि हमने ये offence किया है जिसके लिए हम 2 crore रुपए भरने के लिए ready है, अभी वो 2 crore पे सोचेंगे और आगे क्या करेंगे, रेमेडी देंगे. दैट इज अ नॉर्मल थिंग. बट नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ नॉन एक्सेप्टेंस. सो इच इफ एचपीएससी रिजेक्ट्स द प्रपोजल, द पर्सन मेकिंग द ऑफर शैल बी नोटिफाइड द सेम एंड द ऑफर ऑफ सेटलमेंट शैल बी डीम्ड टू बी विथड्रॉन. कॉमन सेंस है, अगर उन्होंने एक्सपर्ट कमिटी ने आपको एक्सेप्ट नहीं किया आपका प्रपोजल तो ये नहीं था ऐसा माना जाएगा. द रिजेक्टेड ऑफर शैल नॉट कॉन्स्टिट्यूट अ पार्ट ऑफ द रिकॉर्ड. ये भी हमने देखा. SEBI and the party will be free to resort to any legal recourse. मतलब SEBI आप पर अभी केस भी कर सकता है. And in any proceeding which have been kept in abeyance pending the consent process will begin from the stage at which they were kept in abeyance. तो आपके खिलाफ केस चालू था SAT के सामने, बीच में आपने बोला कि हम क्या करना चाहते हैं, ये कंपाउंड करना चाहते हैं, इसलिए मामला कहाँ पे चला गया? HPSC के पास चला गया. और HPSC ने अभी आपका प्रपोजल जो है वो रिजेक्ट कर दिया, तो जो मामला जहाँ पे रुका था वहाँ से ही वो क्या हो जाएगा, फिर से शुरू हो जाएगा. Have you got the point that there was temporary pause for your proceedings when you are going for the compounding part, but if the application is rejected तो ये स्टोरी फिर से चालू होगी. The consent order are passed by the competent authority or SAT or court when the proceedings are pending, subject to the party taking the remedial action and on such further consent term, including the consent bars and the consent penalties, and as the competent authorities may find appropriate. Common sense hai, wo aapko jo dege wahan se aapka point chalu ho jayega. So consent orders can be passed either by admitting the guilt or second without admitting or denying the guilt. Ye wo criminal law ke terms chalu ho gaye. So when you are talking about consent order, when you are going for the proposal for consent order, either you are going to admit your guilt or there will be no admission or denial of guilt. मतलब हम गलत है ये बोलने की जरूरी है या नहीं है वो आप देखो कैसा है वो, मगर ये दोनों तरफ से consent order हो सकता है. Where an order is passed without admitting or denying the guilt, such person shall never represent subsequently that was
he or she is not guilty, ये नया point आया, where the order is passed without admitting or denying the guilt, means ये second part की बात हो रही है, such person shall never represent subsequently that he or she is not guilty, मतलब ये point बाद में नहीं उठा सकते, in such event the representation is made, the enforcement process may be reopened, the similar appropriate terms will be sought by the SEBI from the court where the prosecution is pending, तो पहली वाली story वैसे ही चालू हो जाएगी आगे जाके, इसमें कोई आपको ऑप्शन नहीं है, so you may go for admitting the guilt or you may not go for admitting the guilt. Now let us check out the common procedure for both. Sir, is there a video of this lecture? Mabel Pinto is asking. What you are asking, dear? I'm not getting the question. I think this is the new one, new student. He is asking whether this video will be there. So someone please answer him, Mr. Pinto, Mabel Pinto, Ms. Pinto, that the lecture will be recorded and it will be uploaded on YouTube. Will next lecture will be from 11:45. Wait a minute. Please someone resolve this particular problem first. क्योंकि ये बार बार प्रॉब्लम आ रहा है, अगला लेक्चर होगा कि नहीं होगा. दीक्षा दूध मैडम, वो लेक्चर नहीं है सेक्रेटरियल ऑडिट का, यही लेक्चर चलता रहेगा. सर वी कांट सी कमेंट्स ऑफ अदर स्टूडेंट्स, ये क्या प्रॉब्लम है? दीपाली वागेला, आपका प्रॉब्लम नहीं समझ आ रहा है, व्हाट इज योर प्रॉब्लम? Can you provide the notes, Mabel Pinto? I already answered this question. Please, someone tell her about the Google Classroom and the code. So such type of questions will not be there again. Okay, so let us ignore these type of question. Let us go for the process for the compounding. ये compounding वाला process जो है, वही देखेंगे. So when the proposal of settlement is submitted by the party. It will be examined by the high power committee. Ye humne dekha. When the committee finds a term of passing a consent order inadequate, it may ask the party to revise the consent term. So typical point ye tha. It is the duty of the party itself first to consider what type of or to quote what type of consent order they are asking for. So pehle ye dekhna hai ki party ko, sorry, ye proposal of settlement hai. Ye kaun tayar karega? Ye company tayar karegi. कि हम इस तरीके से सेटल करना चाहते हैं और ये अगर इनएडिक्वेट है तो कॉमन सेंस है द कमिटी मे आस्क द पार्टी टू रिवाइज द कंसेंट टर्म. तो अगर पार्टी बोलता है कि हम 2 करोड़ रुपए भर के ये मामला सुलझाना चाहते हैं तो कमिटी बोल सकती है 2 करोड़ कम है, तुम 3 करोड़ में जाओ. ओके, दैट इज द फर्स्ट पार्ट. सेकेंड, देयर आफ्टर द कमिटी विल सबमिट इट्स व्यूज एंड रिकमेंडेशन टू द एडजुडिकेटिंग ऑफिसर और द कॉम्पिटिंग अथॉरिटी वेयर प्रोसीडिंग्स आर पेंडिंग. ये भी हमने देखा कि ये कमिटी को भेजा जाएगा, एडजुडिकेटिंग ऑफिसर को भेजा जाएगा या वो 2 लोगों को भेजा जाएगा. द अबव प्रोसीजरल फैक्टर्स एंड अ वेवर शैल अप्लाई फॉर कंसीडरिंग द प्रपोजल्स ऑफ कंपोजिशन ऑफ ऑफेंस अंडर सेबी एंड डिपॉजिटरी वेयर एवर इज एप्लीकेबल. सो द कॉमन प्रोसीजर इज देयर फॉर ऑल दीज 3 काइंड्स ऑफ ऑफेंसेस. सो एनी पार्टी who wishes to compound an offence shall file an appropriate application before the court where the company is pending with the copy addressed to the prosecution division enforcement department. So ye jo karenge uski ek copy kahan pe jayegi? Prosecution division enforcement department of SEBI. SEBI mein 50 type ke department kaam karte hain. To ek copy hame kahan pe bhejna hai? Uska prosecution division mein bhejna hai, which will forward the application or request to be placed before the high power committee. तो सीधा हमें किसके पास नहीं जाना? हाई पावर्ड कमिटी के पास नहीं जाना. वी हैव सीन दैट कंपनी में हमने देखा था कि पावर रीजनल डायरेक्टर को है मगर कागज पहले आरओसी को देने पड़ते हैं. द पावर इज वेस्टेड इन आरडी, वी हैव टू अप्रोच द आरडी थ्रू आरओसी. सेम टाइप का लॉजिक यहाँ पे है कि पावर भले हाई पावर्ड कमिटी के हो, स्टोरी कहाँ से चालू होती है? इंस्टेड ऑफ हाई पावर्ड कमिटी firstly we should go to the prosecution division of enforcement directorate. pehle inke paas jana hai prosecution division enforcement directorate, aur unke baad wo kisko bhejenge?
हाई पावर कमिटी को भेजेंगे. आर यू गेटिंग द पॉइंट? यहां तक समझ आ रहा है कि ये जो काम करना है ये किसके थ्रू हो रहा है? हाई पावर्ड कमिटी के थ्रू, और उसका ये सीक्वेंस है. द टर्म्स ऑफ कंपाउंडिंग आर रिकमेंडेड बाय द कमिटी. ये हमने देखा है, द स्टोरी इज व्हाट रिकमेंडेशन. तो ये जो लोग है ये क्या करेंगे, पहले रिकमेंड करेंगे. रिकमेंडेड बाय द कमिटी एंड अप्रूव्ड बाय कॉम्पिटेंट अथॉरिटी विल बी प्लेस्ड बिफोर द कोर्ट बाय द प्रोसिक्यूशन डिविजन बाय वे ऑफ रिटर्न सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन एज अप्रोप्रिएट एंड पास द ऑर्डर एज अ कोर्ट डिफेंस. यहाँ पे अजम्पशन ये है कि ये मामला कोर्ट के सामने चल रहा है, तो हमने पहले हाई पावर कमिटी को भेजा, हाई पावर कमिटी ने वो अथॉरिटी को भेजा, और अथॉरिटी ने वो अभी कोर्ट के सामने रखा, और अभी कोर्ट इसके ऊपर क्या देगा, ऑर्डर देगा. वी नो दैट टू अथॉरिटीज आर देयर, फर्स्ट वन इज सिक्योरिटीज अपीलेट ट्रिब्यूनल एंड सेकंड वन इज कोर्ट. सो व्हेन द मैटर इज पेंडिंग बिफोर सैट और कोर्ट सेम कंसेंट प्रोसेस विल बी अंडरटेकन. ये अभी हमने देखा, यहाँ पे नया वर्ड है ड्राफ्ट कंसेंट टर्म्स. इनडायरेक्टली जो भी कंसेंट के टर्म्स हमने रिकमेंड किए उसे पहला जाएगा, बोला जाएगा ड्राफ्ट कंसेंट टर्म्स रिकमेंडेड बाय द कमिटी एंड दे आर अप्रूव्ड बाय द कॉम्पिटेंट अथॉरिटी. मतलब जो पहला रिपोर्ट होगा कि भाई इस टर्म पे क्या करो, कंपाउंड करो, तो उसे बोला जाएगा ड्राफ्ट, और जब वो अथॉरिटी फाइनल करेगी तो उसे बोला जाएगा फाइनल ऑर्डर. सो टेक्निकली देयर आर टू टाइप्स ऑफ कंसेंट टर्म, पहला है ड्राफ्ट और दूसरा है एक्चुअल कंसेंट टर्म. Sat of the court may, it found fit, pass an order in terms of the consent terms and subject to such further terms, ये नया point आ गया, as the Sat may find appropriate. इसके पहले वाले consent term को क्या बोला गया है, इस पर आप क्या कर सकते हो, additional terms भी, conditions भी डाल सकते हो, depending on the fact and circumstances. So there is two kind of, there are two kinds of recommendation. First one is the draft consent term approved by HPSC, and second one the final consent term as approved by the SAT and court, and the final terms might have something in addition. ये समझ आया? तो consent term को अभी हमने तीन part में देखा. Are you getting it? और ये थोड़ा थोड़ा समझ आ रहा है कि यहाँ पे सेबी के मामले में जो provisions है वो company law के comparison में थोड़े अलग है. सेबी में हम क्या करते हैं, पहले हम ही कंसेंट टर्म बनाते हैं और एचपीएससी को देते हैं. एचपीएससी अपने वहां पे एडिशन करके उसको ड्राफ्ट बना के वो सैट या कोर्ट को देता है, और फिर सैट या कोर्ट को जो ठीक लगे वो उसमें और ऐड करके और नए सिरे से वो हो सकता है. आर यू गेटिंग द पॉइंट? सो दीज आर द थ्री स्टेजेस इन गेटिंग द कंसेंट ऑर्डर और सेटलमेंट अंडर द प्रोविजंस ऑफ सेबी. कि हमने पहले स्कीम बनाई, फिर एचपीएससी ने उसमें चेंजेस किए अगर चाहिए तो फिर लास्ट में कोर्ट ने उसको चेंज किया. सो व्हाइल कंसीडरिंग द प्रपोजल ऑफ द पार्टी सेबी मे ऑब्टेन वेवर फ्रॉम द पार्टी ऑफ टेकिंग एनी लीगल एक्शन अगेंस्ट द सेबी. ये नया पॉइंट है कि जब आप सेबी को जाके बोल रहे हो कि हमें क्या करो, कंसेंट दो, तो सेबी बोलता है भाई तू अलग से लिख के दे वेवर ऑफ द पार्टी from the right of taking any legal proceedings against SEBI. तो वो तो पूछ रहा था कि ये क्या होता है, तो ये यहाँ पे उसका आंसर आ गया कि जब हम SEBI के पास जाएंगे और बोलेंगे consent दो, तो SEBI बोलता है कि भाई लिख के दे कि तू अलग से company SEBI को sue नहीं करेगा. Whether it is always possible that SEBI is suing the companies and companies are not able to sue SEBI, ऐसा होता है या company भी SEBI को sue कर सकती है? कॉमन सेंस है, कंपनी भी सेबी को क्या कर सकती है, स्यू कर सकती है. मगर ये वेवर का ये एक नया पार्ट है कि जब हम बोलते कि कंसेंट दो तो पार्टी को बोला जाएगा द पार्टी शैल वेव. अभी आराम से देखो क्या क्या पार्टी वेव करेगी. ऑल हियरिंग परसुएंट टू द स्टैट्यूटरी प्रोविजंस अंडर विच द प्रोसीडिंग आर टू बी इंस्टीट्यूटेड. तो जिस मामले के बारे में बात हो रही है उसके ऊपर वो अलग से सेबी को स्यू ना करे. The filing of proposed finding on fact and conclusion of law, proceeding before the board of directors, all post-hearing procedures, appeal review वगैरह वगैरह. तो ये शायद से उनसे लिखवा लेंगे कि हम इस पर कोई भी एक्शन ना लेंगे, अगर आप ये टर्म मंजूर करते हो कंपनी तो ही आपका जो भी प्रपोजल है वो मंजूर किया जाएगा. Whether this can be detrimental to the interest of the company, अरे ऐसे राइट वेव करना, राइट छोड़ देना, क्या ये कंपनी के लिए डेंजरस हो सकता है? यस, बट दैट डिपेंड्स. आप अभी कंसेंट में जाना चाहते हो तो आप खुद ही अप्रोच कर रहे हो
और बोल रहे हो कि हमको माफी दो, तो वो अपने तरफ से क्या कर सकते हैं, ऐसे वाले कंडीशन डाल सकते हैं. सो द बाय सबमिटिंग द ऑफर ऑफ सेटलमेंट द पार्टी शैल फर्दर वेव, ये फर्दर बोला है और क्या, सच प्रोविजंस ऑफ द रेगुलेशंस और द रिक्वायरमेंट्स ऑफ लॉ एज मे बी कंस्ट्रूड टू प्रिवेंट एनी ऑफिसर और सेबी फ्रॉम पार्टिसिपेटिंग द प्रिपरेशन or the advising the competent authority as to any order, opinion, finding of fact, conclusion of law to be entered pursuant to the offer and any right of claim bias, prejudgment by SEBI based on consideration of or the discussion concerning the settlement of or any part of internal proceeding. In addition, the party violates the consent order subsequently, the party shall waive the plea of limitation. So, ye hum limitation ka बात नहीं उठाएंगे, ऐसे भी लिख के देना पड़ता है वगैरह वगैरह. इनडायरेक्टली सेबी अपनी साइड सेव करके रख रही है, पार्टी को अलग अलग सिनेरियो में बोल रही है कि भाई तू ये पहले लिख के दे, अपने राइट्स वेव कर, तो ही हम तुझे क्या देंगे, ये वाला कंसेंट ऑर्डर देंगे. द एप्रोप्रिएट वेवर्स विल बी सॉट बाय सेबी फ्रॉम द एक्यूज्ड बिफोर कोर्ट वेयर द प्रोसिक्यूशन इज पेंडिंग. राजेंद्र पूछ रहा है, सर अंडर द स्कीम ऑफ कॉम्पोजिशन एंड सेटलमेंट विल द पार्टी स्टैंड टू गेन बाय वे ऑफ लेसर फाइन. नॉर्मली ये लेसर फाइन नहीं होता राजेंद्र, यहाँ पे वो जो मैक्स फाइन है वही लगता है, मगर हमने देखा था ये फाइन फाइन नहीं कहलाएगा. सो दैट इज द एक्चुअल एडवांटेज. वी हैव स्टार्टेड अ डिस्कशन विद दिस दैट वेदर लेसर अमाउंट विल बी चार्ज. तो नॉर्मली वो लेसर अमाउंट नहीं होता, वो मैक्सिमम ही अमाउंट होता है, मगर वो फाइन के डेफिनेशन में नहीं गिना जाता. सो टेक्निकली द पर्सन इज सेव्ड फ्रॉम द शेड्यूल 5 रिस्ट्रिक्शन अंडर कंपनीज एक्ट, हमने बात की थी. तो इसका असल मामला वो है कि आपको वहां पे उसका बड़ा बेनिफिट होने का चांस है. ओके, सो लेट अस चेक आउट द नेक्स्ट पार्ट. द फाइनल एक्सेप्टेंस ऑफ एनी ऑफर ऑफ सेटलमेंट और कंपाउंडिंग विल कम इनटू इफेक्ट ओनली ऑन द अथॉरिटी पासिंग द कंसेंट ऑर्डर. उनको मालूम है द कंसेंट ऑर्डर विल बी पब्लिश. नाउ दिस इज न्यू थिंग. द कंसेंट ऑर्डर विल बी पब्लिश थ्रू द प्रेस रिलीज and would be put on SEBI's website. तो यहाँ पे कोई काम छुपा के नहीं हो रहा है. Now check out again that we are talking about interest of general public and investor. SEBI का काम ही है general investor को interest को protect करना. तो कोई आदमी है for example Reliance, कुछ तो पीछे गड़बड़ी कर रही है, stock के कीमतों को manipulate कर रही है. So in that case whether consent order or compounding is possible, तो answer है हाँ, वो listed company है, वो जाके कर सकती है. मगर पॉइंट ये है, सच कंसेंट ऑर्डर विल बी पब्लिश थ्रू द प्रेस रिलीज एंड वुड बी पुट ऑन सेबी वेबसाइट. तो ये कोई चोरी छुपे काम नहीं हो रहा है. जिन जिन लोगों को कंसेंट मिली है उनका नाम वहां पे क्या किया जाएगा, मेंशन किया जाएगा. दैट इज द स्टोरी. सो इनडायरेक्टली यू कांट हाइड सच टाइप ऑफ व्हाट सिविल और क्रिमिनल रॉन्ग्स. ऑल द स्टोरी विल बी देयर ऑन द वेबसाइट. द फेल्यूर टू ओबे the consent order will invite the appropriate action and include for violating the SEBI order. हमको मालूम है कि उस पे अलग से आपको action लिया जाएगा. In context of any proceeding which has been kept in abeyance, वो फिर से चालू हो जाएगी. Now the new thing is settlement before SAT and other. So where the matter is pending before SAT, same consent process will be undertaken. वो अभी हमने देखा था कि SAT के लिए कोई अलग provision नहीं है. The same story will be repeated and SAT and the court, if may found fit, pass an order in terms of the consent terms. So SAT के लिए भी वही provision है और इसके भी same. अभी यहाँ पे mark करते हैं, this is important thing, the recent amendment which can be there in your paper. तो पिछली बार एक student आई थी जैन, जिसने वो बोला था कि ये paper में आ चुका है नहीं आ चुका है उसको पूरा मालूम है. Whether question was there on this particular part, whether she is present, वो आज आई है कि नहीं मालूम नहीं मुझे. शेफाली जैन शायद से उसका नाम था. शेफाली मैडम आर यू देयर, मैं भूल गया उसका नाम, शायद से शेफाली था. तो ये सेबी सेटलमेंट प्रोसीडिंग, दीज आर द न्यू थिंग्स, नो क्वेश्चन हैज बीन आस्क्ड. वेरी गुड. तो ये पेपर के लिए ध्यान रखो, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसमें आपको पेपर में क्वेश्चन आ सकता है. सो इन 2017 कमिटी अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ मिस्टर अनिल दवे, दवे कमिटी वॉज कॉन्स्टिट्यूटेड टू रिव्यू 2014's रेगुलेशन. तो ये दवे कमिटी ने काफी बड़ा काम किया है और 1 जनवरी 2019 से सेटलमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेटिव सिविल प्रोसीडिंग्स रेगुलेशन ये नए सिरे से चालू हुआ है. देर आर वेरी इंपॉर्टेंट चेंजेस इन दीज रूल्स, सेटलमेंट एंड व्हाट
एडमिनिस्ट्रेटिव सेटलमेंट ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव एंड सिविल प्रोसीडिंग। तो ये जो हमने कंसेंट ऑर्डर वाला स्टोरी देखा था इसमें बड़े चेंजेस हुए। द सेटलमेंट रेगुलेशंस हैव सेट आउट द टर्म्स एंड द प्रोसीजर फॉर सेटलमेंट ऑफ एनी प्रोसीडिंग इनिशिएटेड पेंडिंग बिफोर सेबी वगैरह वगैरह। तो ये क्या नए प्रोविजन है, एक बार इस पर नजर मारते हैं। फाइव इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आते हैं। सोनाली जैन थी वो, सॉरी मैं भूल गया था नाम। ओके सो लेट अस चेक आउट, सॉरी सोनाली, लेट अस चेक आउट द इंपॉर्टेंट प्रोविजंस। फर्स्ट वन, नो सेटलमेंट इफ डिफॉल्ट हैज मार्केट वाइड इंपैक्ट। इससे पहले हमने क्या देखा था कि इफ यू आर अंडर सिविल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव टाइप ऑफ एक्शन वी आर टॉकिंग अबाउट अबाउट सेटलमेंट। अभी नया पॉइंट आया, इफ द डिफॉल्ट हैज मार्केट वाइड एक्सेस, मतलब डिफॉल्ट का असर पूरे मार्केट पे हो रहा है, कॉमन सेंस, देयर विल बी नो सेटलमेंट। तो ये दवे कमेटी का पहला रिकमेंडेशन है, द डिफॉल्ट शैल नॉट बी सेटल्ड इफ इन द सेबीज ओपिनियन इट हैज अ मार्केट वाइड इंपैक्ट कॉज लॉसेस टू अ लार्ज नंबर ऑफ इन्वेस्टर्स अफेक्टेड इंटीग्रिटी ऑफ द मार्केट। मतलब कोई तो बड़ा ही स्कैम किया है और वो करने के बाद आप फिर से बोल रहे हो कि कंसेंट ऑर्डर, पैसा लो और मामला रफा दफा करो, ऐसा नहीं होगा। इफ लार्ज नंबर ऑफ इन्वेस्टर्स इंटरेस्ट इज अफेक्टेड एंड ओवरऑल इंटीग्रिटी ऑफ द मार्केट, लोगों का ये मार्केट के ऊपर भरोसा ही उठने लगा है, ऐसा पोजिशन आया, तो ऐसे मामले को आप क्या नहीं करोगे, सेटल नहीं करोगे। सो प्रायर टू द नोटिफिकेशन ऑफ द सेटलमेंट रेगुलेशन इट वॉज कंसिडर्ड वेदर द ब्रीच ऑफ लॉ गवर्निंग द इनसाइडर ट्रेडिंग एंड फ्रॉडुलेंट एंड अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस। Have you learned this regulation in your executive and in your professional syllabus? SEBI का ये insider trading वाला हमने मामला देखा है। Yes, तो ये insider trading वाले ये सब grave offences है। तो भले उसका कोई part compounding में आता भी है, तो इसको compound नहीं किया जाएगा। So that is the first important recommendation of the Dave committee, जो 1 जनवरी से applicable हुआ है। The way committee felt that in order for violation to be refused settlement, 3 parameters mentioned in the paragraph should be, the way committee क्या बोल रहे हैं वो छोड़ दो। Point आपको समझ आया कि अगर आपने ये बड़ा कांड किया है, large number of investor के interest को affect किया है, integrity of the market को affect किया है, in that case you will not be in position to settle your cases. This is case scenario number 1. Let us check out scenario number 2. The way committee's second recommendation turned into amendment and now it says no settlement of offences by certain category of person. तो पहले जो पहला पार्ट देखा था उसमें हमने देखा था what kind of offences, कौन से टाइप के offence के लिए settlement नहीं होगा। अभी हम देखेंगे कौन से टाइप के लोगों के लिए ये settlement नहीं होगा। तो ये कौन से टाइप के लोगों के लिए नहीं होगा, से भी may not settle certain specified proceeding where the applicant is, अभी यहाँ से नई story चालू होती है। First one is willful defaulter. Second, fugitive economic offender and has defaulted in payment of any fees or dues imposed under security law. ये तीन टाइप के लोग हैं जो लोग compounding वाला offence के लिए remedy नहीं मान सकते, भले offence compoundable हो। पहला ऐसे लोग willful defaulter, जानबूझ के bank और financial institution के पैसे नहीं दे रहे। Second one, fugitive economic offender, India में financial crime करके भाग गए। And third one, जिन्होंने सिक्योरिटी लॉ में चार्ज हुआ पेनल्टी नहीं दिया। ऑल दीज 3 पर्सन्स आर व्हाट प्रोहिबिटेड फ्रॉम एंटरिंग इनटू कंपाउंडिंग। मिस्टर सुंदर राज इज सेइंग सर वी हैव अनदर क्लास एट 11, प्लीज समवन टेल मिस्टर सुंदर राज दैट क्लास हैज बीन कैंसल्ड। मिस्टर सुंदर राज दैट लेक्चर इज कैंसल्ड, please don't interrupt in this particular part because we all are aware that class is not there. Okay, so first one, 3 type of persons or categories of persons are prohibited. First one is willful offender, second one willful defaulter, second one economic offender who is fugitive, and last one default payment whatever. The amendment has clearly been introduced as a consequence of recent fraud. वो मालूम है ये हमें किसकी देन है, किसकी वजह से ये provision वहाँ पे आ गया। Now check out the third and important part of the way committee's recommendation, which now turned into law. The third part suggests that wider ambit of the term securities law. Security law का definition ही interpretation अभी हमें क्या करना है, wider करना है। कि wider क्या है? Now check out. The SEBI has power to administer the violation of certain rules and regulations
नॉट फॉर्म अंडर सेबी एक्ट, यहाँ पे नई स्टोरी आई कि सेबी सेबी अपने तो काम करता ही है मगर अदर एक्ट जैसे कि कंपनीज एक्ट है वो भी बोलता है कि सेबी ये रेगुलेटर रहेगा. हाइपोटिकली हु इज द रेगुलेटर अंडर अंडर कंपनीज एक्ट, हमें मालूम है वो आरओसी आरडी ये सेट के लोग कंपनी का काम देखेंगे. बट इन टिपिकल प्रोविजन द पावर इज वेस्टेड इन सेबी. सर्टन प्रोविजन ऑफ कंपनीज एक्ट एंड द रूल्स फ्रॉम देयर अंडर लाइक इश्यूएंस ऑफ सिक्योरिटीज बाय लिस्टेड कंपनी, प्रोस्पेक्टस, अलॉटमेंट, ये सब कौन देखता है? सेबी देखता है. वी नो देयर आर टू टियर टाइप ऑफ व्हाट एडमिनिस्ट्रेशन. पहले प्रोविजन कंपनी लॉ बोलता है और साथ में ऊपर से कौन बोलता है? सेबी बोलता है. लिस्टेड कंपनी को प्रोस्पेक्टस देना है तो कंपनी लॉ के भी प्रोविजन फॉलो करने हैं और साथ में जाके सेबी के भी फॉलो करने हैं. नाउ द प्रॉब्लम इज नाउ देयर आर टू फोल्ड रेगुलेटर्स. नाउ टू अलाउ फॉर सेटलमेंट ऑफ वायलेशन ऑफ सच लॉ द टर्म सिक्योरिटी लॉ एज डिफाइंड अंडर SCRA हैज बीन डिफाइंड टू इंक्लूड एनी अदर लॉ टू द एक्सटेंट इट इज एडमिनिस्टर्ड बाय द बोर्ड दैट इज सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज बोर्ड एंड रिलेवेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस मेड देयर अंडर. तो अभी सेबी वाले में हमने देखा था व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट सेबी लॉ एक्चुअली वी आर टॉकिंग अबाउट अबाउट व्हाट थ्री लॉस. अभी हमने दो मिनट पहले देखा था. पहला होता है सेबी का खुद का एक्ट, फिर हमने देखा दूसरा आता है SCRA और तीसरा आता है डिपॉजिटरी एक्ट. क्या हमने ये तीन चीजें देखी थी? ऑल दीज थ्री आर टू बी कंस्ट्रूड एज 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 सिक्योरिटीज लॉ. जब सिक्योरिटी लॉ की बात होती है हम बात कर रहे हैं सेबी, SCRA एंड डिपॉजिटरी. बट नाउ अंडर दिस न्यू पार्ट ऑफ द वे कमिटीज रिकमेंडेशन वी आर टॉकिंग अबाउट एनी अदर लॉ टू द एक्सटेंट विच इज एडमिनिस्टर्ड बाय बोर्ड. तो ये वाला पूरा काम कंपनी लॉ के ऑफेंस के लिए भी चलेगा. मतलब जब आपने किया हुआ काम कंपनी लॉ को भी ओवरराइड कर रहा है और सिक्योरिटी लॉ को भी ओवरराइड कर रहा है तो दोनों को मिला के ही आपको यहाँ पे कंसेंट ऑर्डर मिल सकता है. सो टेक्निकली द सेबी इज परमिटेड टू सेटल सब्जेक्ट टू सर्टन एक्सेप्शन प्रोसीडिंग इनिशिएटेड फॉर वायलेशन ऑफ सिक्योरिटी लॉ. तो इनडायरेक्टली ये दोहरा फायदा हुआ लोगों के लिए भी, कंपनी लॉ के भी पार्ट यहाँ पे क्या हो गए? कवर हो गए. सो दैट इज द एडवांटेज. एंड द फोर्थ वन एंड फिफ्थ वन ये समझने के लिए आसान है. फोर्थ टाइप ऑफ द वे कमिटीज रिपोर्ट सजेस्ट सेटलमेंट विद कॉन्फिडेंशियलिटी. द सेबी मे एग्री टू सेटल इन कॉन्फिडेंशियलिटी टू बेनिफिट द एप्लीकेंट्स हु एग्री टू प्रोवाइड सब्सटैंटिव असिस्टेंस सब्सटैंशियल असिस्टेंस इन द इन्वेस्टिगेशन एंड इंस्पेक्शन an inquiry and audit to be initiated or ongoing against any person in respect of violation of security law. So indirectly iska matlab hai ki aapne jo additional information di hai aapne kisi dusre ka bhi naam bola hai to wo bhi kya rakha jayega? Confidential rakha jayega. Jab aapka inspection chal raha hai to aap aur char logon ke naam bol ke unke khilaf bhi aapko proof koi de rahe ho to aapka naam confidential rakha jayega. So that is also one of the important recommendation and addition to the company law. And then settlement terms includes monetary and what non-monetary terms. ये थोड़ा पहले जैसा ही है कि when you are going for settlement, what is the traditional assumption that you are going to ask for payment of certain monetary amount as compensation fees? आप पैसा दोगे और आपका मामला settle किया जाएगा. Now the problem is certain non-monetary terms are also added in the compensation part. So the term settlement may include monetary as well as non-monetary or combination of two. Non-monetary terms, abhi naya point aaya, may include suspension or cessation of business activity for a specified period. Aisa bhi settlement ho sakta hai ki ek saal bhai tu kaam hi mat kar aur security market se dur rahe. Disgorgement on account of action or inaction of applicant. Ye tumne jo gadbadi karke paisa kamaya, wapas de. Naya point aa gaya, the way committee's important part, exit from the management of the company. तो शायद से सिक्योरिटीज अपीलेट ट्रिब्यूनल विल सेटल यूअर केस व्हेन द एग्जिस्टिंग मैनेजमेंट और पार्ट ऑफ मैनेजमेंट नाउ डिसाइड्स टू एग्जिट फ्रॉम द मैनेजमेंट. तो अगर आपको सेटलमेंट चाहिए तो सेबी वाला बोल सकता है कि भाई ये तीन डायरेक्टर क्या हो जाए, रिटायर हो जाए, ये काम ना करें. ये मॉनिटरी हुआ कि नॉन मॉनिटरी हुआ? अरे सच टाइप ऑफ कंपल्सरी रिटायरमेंट ऑफ डायरेक्टर शुड बी टेकन एज as monetary item or non-monetary item. कोई लोग है वहाँ पे या सब खाने के? Yes, non, Ashita, non-monetary. तो ये non-monetary वाले item भी कहाँ पे हो सकते हैं?
सेटलमेंट ऑर्डर में हो सकते हैं कि अभी तक पुराना जो सेटलमेंट था वहां पे पैसा देके मामला खत्म करो, और अभी यहाँ पे ये डायरेक्टर को भी कुर्सी खाली करो बोल सकते हैं। एंड सबमिट टू एनहांस इंटरनल ऑडिट एंड रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट लाइक लॉक इन सिक्योरिटी। ये भी नया पॉइंट है कि आपके शेयर को 3 साल तक कोई खरीदेगा नहीं, या 6 महीने तक उस पर लॉक इन रहेगा, या आप अपना इंटरनल ऑडिट का मैकेनिज्म अच्छा बनाओ। क्या ऐसे टाइप के भी ऑर्डर हो सकते हैं? यस, सो दैट वाज द एडवांटेज ऑफ द अमेंडमेंट। तो ये ऑल दीज थिंग्स आर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली मेंट फॉर इम्प्रूविंग द कंप्लायंस मैकेनिज्म एज वेल एज द परफॉर्मेंस ऑफ द कंपनी एंड प्रोटेक्टिंग द इंटरेस्ट ऑफ इन्वेस्टर। ये शायद से आपके मॉड्यूल में अलग से नहीं दिया होगा डिफरेंट टाइप्स ऑफ वॉट अमेंडमेंट। ये मैंने मॉड्यूल इसका नहीं देखा है, क्या ये मॉड्यूल में है? Whether these things are mentioned separately? No. ठीक है, बिगड़ा नहीं दीक्षा दूध। Now you have this PPT with you. तो आपको समझ आएगा कि ये 5 नए टाइप के, हाँ वो होगा कहीं तो होगा, रेगुलेशन 9 में करके दिया है, बट स्टिल यहाँ पे हमने ये समरी फॉर्म में देखा कि अपने को कौन से टाइप के 5 चीजों के बारे में बात करनी है। तो लेट अस चेक आउट द फर्स्ट वन, व्हाट इज द अमेंडमेंट इन सेटलमेंट प्रोसीडिंग। वेरी गुड, सोनाली को मालूम है। पहला था नो सेटलमेंट इफ डिफॉल्ट हैज अ मार्केट वाइड इंपैक्ट। दूसरा आपने देखा, सेकंड वन, नो सेटलमेंट ऑफ ऑफेंसेस बाय सर्टेन कैटेगरी ऑफ पर्सन। थर्ड वन, वाइडर एम्बिट ऑफ द टर्म सिक्योरिटी लॉ। फोर्थ वन, कॉन्फिडेंशियलिटी। और फिफ्थ वन, मॉनेटरी एज वेल एज व्हाट नॉन मॉनेटरी टाइप ऑफ रिकमेंडेशंस फॉर सेटलमेंट। नया पॉइंट आता है मेडिएशन एंड कंसीलिएशन, ये लास्ट वाला पॉइंट आज का डिस्कस करेंगे, और फिर उसके बाद किसी के डाउट है तो सॉल्व करेंगे। सो वी आर टॉकिंग अबाउट रेमेडीज। What is the name of topic number 5? Remedies. तो आज के जमाने में एक नई रेमेडी है, रेमेडी ऑफ what? Mediation and conciliation. Of settlement proceeding, it has been asked in June 19. सोनाली बोल रही है कि ये mediation साइड से आ रहा है। Mediation ये popular है, ये mark ही करके रखो। You can have a single question because this is the new thing. So let us check out mediation. What is mediation? The mediation has been defined under the Black Law as the act of the third person who interferes between two contesting parties with a view to reconcile them or persuade them to adjust or settle their disputes. ठीक है, ये मुकेश बोल रहा है, difference may be also come between mediation. Yes, mediation और conciliation में क्या फर्क है, ये भी आ सकता है, नजर मारते हैं। तो mediation का मतलब था act of what a third person who interferes between two contending parties. तो indirectly दो पार्टी है जो आपस में क्या कर रहे, झगड़ रहे, and there is the act of third person with a view to reconcile them or persuade them to adjust or settle their dispute. Mediation वाला बोल रहा है कि भाई झगड़ो मत, अपने अपने क्लेम को एडजस्ट करो और मामले को क्या करो, सेटल करो। Now check out whether the mediator is an authority of court. अरे mediator ये court का आदमी है क्या? Whether the person who is doing this mediation is the authority of court? कि दो झगड़ने वाले पार्टी कोर्ट में गए और वहां से आंसर ला रहे? No, common sense, it is not the authority of court. हमें मालूम है, this is what a third person. As per the law, it is the expert panel. ये third person मतलब ये individual अकेला आदमी नहीं है, ये panel है, ये judge नहीं है, ये लोग बैठ के आपस में क्या करना चाहते हैं, reconcile. Now the second scheme is what conciliation. The term conciliation has been defined under Black Law as the process of adjusting or what settling disputes with in a friendly manner or through extrajudicial means. तो यहाँ पे मामला हो रहा है एडजस्टिंग द और सेटलिंग ऑफ डिस्प्यूट। तो सेटलिंग ऑफ डिस्प्यूट के लिए जो भी काम होता है वो कहाँ पे जाएगा? कंसीलिएशन। सो मेडिएशन एंड कंसीलिएशन आर टॉकिंग अबाउट एक्चुअली द सेम थिंग। दोनों लोग यही चाहते हैं, बोथ आर आस्किंग फॉर व्हाट आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट, बट द मोड फॉर गेटिंग दैट सेटलमेंट इज डिफरेंट। लेट अस चेक आउट द डिफरेंस। व्हाट इज द बेसिक डिफरेंस? कंसीलिएटर ब्रिंग्स the disputants to agreement through negotiation. So the whole story is of what negotiation and getting to a particular kind of consensus among the parties. So
So further the consent is appointed only after the dispute has been arise. तो झगड़ा होने के बाद किसको अपॉइंट किया गया? कंसिलिएटर को. और कंसिलिएटर इज रेमेडिंग द डिस्प्यूट्स थ्रू निगोशिएशन. द डिसीजन ऑफ द कंसिलिएटर इज कॉल्ड एज व्हाट? अवार्ड. तो ये डिफरेंस के लिए ध्यान में रखो, वी आर टॉकिंग अबाउट थ्री टिपिकल पॉइंट्स, दैट द कंसिलिएटर ब्रिंग्स द डिस्प्यूटेंट्स टू एग्रीमेंट थ्रू निगोशिएशन. सेकंड वन, कंसिलिएटर्स आर अपॉइंटेड आफ्टर द डिस्प्यूट हैज अराइजन एंड द डिसीजन ऑफ कंसिलिएटर इज टर्म्ड एज व्हाट? Award. Now let us go for what? Mediation. Mediation is a structured process, and a mediator assists the disputant to reach the negotiable settlement. तो mediation वाला उनकी मदद कर रहा है कि वो क्या करे, एक एक जगह पे पहुंचे. और यहाँ पे conciliator जो है वो खुद negotiation करके वहां पे जा रहा है. The process results in signed agreement which decides the future behavior of the parties, which is actually called as what? Settlement. So, dono log aapas mein baith ke aapsi sulah se ek contract sign karenge, that will be called as settlement. So, the signed agreement between the parties is the typical feature of mediation. And in conciliation, you may have the decision of conciliator, which is called as what? Award. तो कंसिलिएशन में आपको अवार्ड मिल गया, तो मेडिएशन में आपने खुद ने मामला क्या किया, सेटल किया. हैव यू गॉट द पॉइंट? हैव यू गॉट द बेसिक डिफरेंस बिटवीन मेडिएशन एंड कंसिलिएशन? ओके, सो लेट अस चेक आउट द नेक्स्ट पार्ट. द मेडिएशन इज द प्रोसेस बाय विच द पार्टीज टू द डिस्प्यूट हैव क्लोज्ड डोर डिस्कशन ऑन द कंटेंशियस इशू एंड द प्रेजेंस ऑफ न्यूट्रल मेडिएटर्स. This is a voluntary process and is taken only if all parties are willing to go. And a mediator who is specially trained helps the parties move from their positions toward assessing where their interest. वो हम बोलते हैं कि दो कदम ये पीछे जाएगा, दो कदम वो पीछे जाएगा, and they will reach a final conclusion. Then he helps the parties to determine how the matter can be settled, examining the various options. And unlike formal adjudicatory process, the mediation needs to be confined to the issues raised in the case, but can go beyond other matters which parties want to resolve. They also agree to disagree on some issues while resolving the disagreements. So that is the internal problem of the disputant parties. The mediation is time bound, private and confidential. The information shared must be kept confidential by all the parties. Free and frank discussion of the matter of dispute will be there. Equal importance, the discussion cannot be brought before the court if the disputes are not resolved. नया पॉइंट आया कि मेडिएशन के टाइम पे जो हमने डिस्कस किए थे वो पूरे मामले को कॉन्फिडेंशियल रखना है. कोर्ट में मामला उठाने पर ये जो डिस्कशन हुआ वो प्रूफ समझ के, इविडेंस समझ के नहीं एडमिट किया जाएगा. द कंसिलिएशन प्रोसेस इज सिमिलर टू मेडिएशन, हमें मालूम है, बट द कंसिलिएटर सजेस्ट द टर्म्स ऑफ सेटलमेंट ऑन इवेल्यूशन ऑफ द इश्यूज डिस्कस विद द पार्टीज. एंड इन द मेडिएशन द मेडिएटर डज नॉट सजेस्ट, ये हमने देखा मेडिएशन में वो बोलता नहीं है और ऊपर वाले में कंसिलिएशन में वो बोलेगा. एनी सेटलमेंट अराइव्ड एट यूजिंग ईदर प्रोसेस इज वॉलंटरी एंड नो सेटलमेंट कैन बी इम्पोज्ड बाय मेडिएटर. कंपनीज एक्ट हैज इंसर्टेड सेक्शन 442. तो पेपर के लिए द इंपॉर्टेंट प्रोविजन इज 442 टू व्हिच इफेक्टिव वाज मेड इफेक्टिव फ्रॉम 1st April 2014. हाउएवर द रूल्स वेयर नोटिफाइड इन 2016. ये हमें मालूम है, ये नए कंपनियों का प्रॉब्लम है कि प्रोविजन को पहले एप्लीकेबल कर दिया और वो एप्लीकेबल करके भी वो यूज नहीं हो सकते थे क्योंकि वो प्रोविजन के लिए जो रूल्स एप्लीकेबल होंगे वो गवर्नमेंट ने बोले नहीं थे. सो दिस हैज हैपेंड फॉर मेनी टाइम्स फॉर दिस न्यू कंपनी लॉ. सो अजम्पशन इज ये प्रोविजन 2016 से लेके आगे एप्लीकेबल होंगे, सेक्शन 442. वी हैव ओनली 10 मिनट्स विद अस, सो लेट अस बी मूव फास्ट बिटवीन दीज स्लाइड्स. मेडिएशन का काम थोड़ा जल्दी में देखेंगे क्योंकि बाद में गड़बड़ी हो सकती है. सेक्शन 442 मैटर्स नॉट टू बी रिफर्ड टू मेडिएटर, ये अपने पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है कि कौन से काम पे मेडिएशन एंड कंसिलिएशन नहीं होगा. द फॉलोइंग मैटर्स शैल नॉट बी रिफर्ड टू मेडिएशन. फर्स्ट, द मैटर्स रिलेटिंग टू द प्रोसीडिंग इन रिस्पेक्ट ऑफ विच इंस्पेक्शन और इन्वेस्टिगेशन ऑफ द एक्ट इज गोइंग ऑन. ये आज हमने सुबह देखा कि कंपाउंडिंग भी नहीं हो सकता है ऐसे मामले का जब एक बार इंस्पेक्शन एंड इन्वेस्टिगेशन शुरू हुआ है. सेम लॉजिक अप्लाइड.
or the matters which relates to default or offenses for which the application of compounding have been made by one or more party. ये नया point आ गया कि जिन मामलों का compounding का अर्जी शुरू हुआ है उसके लिए भी क्या नहीं हो सकता, mediation and conciliation नहीं हो सकता. So two things are barred. First one, the matters which are pending in inspection investigation and the matters for which compounding procedure is going on. Second case is the cases involving serious and specific allegations of fraud, fabrication of documents, forgery, impersonation, coercion. Common sense hai, ye sab criminal wale activity hai. Fraud karna, dusre ko dara dhamkana, impersonation, ye 420 type wale case, forgery ke case, in mamlo mein kya nahi hota, mediation and conciliation nahi ho sakta. Cases involving prosecution for criminal and non-compoundable offense. ये भी common sense है. जो criminal मामले हैं, जो non-compoundable है, उसके लिए भी conciliation नहीं हो सकता. तो बचता क्या है फिर? Normal defaults by the company. Normal default means the civil offenses. And last, the cases in which involve public interest or interest of numerous person who are not parties before the government or tribunal or the appellate tribunal. तो common sense है. जो public interest वाला मामला है, उस पर भी आप क्या नहीं कर सकते, कंसीलिएशन नहीं कर सकते. आर यू गेटिंग द पॉइंट? सो देयर आर 5 आइटम्स व्हिच कांट बी मेडिएटेड और कंसीलिएटेड. फर्स्ट वन द मैटर फॉलिंग अंडर इंस्पेक्शन एंड इन्वेस्टिगेशन. सेकंड, कंपाउंडिंग का एप्लीकेशन किया है. थर्ड वन, फ्रॉड, कोर्शन, क्रिमिनल मैटर्स, क्रिमिनल एंड नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस एंड पब्लिक इंटरेस्ट टाइप ऑफ मैटर. ये सबका क्या नहीं हो सकता, conciliation नहीं हो सकता. Now this section deals with the following. The government shall maintain a panel of experts. हाँ, ये नया point आ गया. Who are to be taken as experts or mediator or conciliators. So government shall maintain a panel of experts to be called as mediation and conciliation panel, consisting of such number of experts having such qualification as may be prescribed for mediation between the parties during the pendency of proceeding before the government tribunal and appellate tribunal. तो ऐसे मामलों में ये expert लोग काम करेंगे जब case किसके सामने pending है, government और tribunal के सामने. Now who are to be taken as experts? How many number? Experts should be there? What should be their qualification? I think all this part is there in your module under the rules. Okay, so any of the party of the proceeding may at any time during the proceeding before the government apply to the government or the tribunal as the case may be in such form along with such fees as may prescribe for referring the matter pertaining to such proceeding to mediation. Ye naya point aaya. Yahan se apna kaam chalu hota hai. That any of the parties in proceeding, case chalu hai, aur case chalu hai tabhi koi bhi case wa ka party kya karta hai? Apply to किसको, government, tribunal या appellate tribunal को for referring the matter pertaining to such proceeding to the mediation and conciliation panel and the government as the case may be shall appoint one or more experts from the panel referred in subsection 1. तो normal sequence है, party to the proceeding is applying government कि हमारे मामले में एक mediator appoint करो और गवर्नमेंट एक या एक से ज्यादा मेडिएटर वहां पे क्या कर रहा है, अपॉइंट कर रहा है. आर यू गेटिंग द पॉइंट? दिस इज द नॉर्मल सीक्वेंस. एंड द गवर्नमेंट एंड द ट्रिब्यूनल वो अपॉइंट करेंगे सच फीस एंड टर्म्स, वो भी हमको मालूम है. मेडिएशन कंसिस्ट पैनल शैल फॉलो द प्रोसीजर, ये भी हमें मालूम है. ए प्रॉपर प्रोसीजर इज देयर. ये मॉड्यूल में शायद से बड़े रूल लंबे चौड़े दिए होंगे बिकॉज दिस इज अ न्यू प्रोविजन. एंड एनी पार्टी एग्रीड बाय द रिकमेंडेशन ऑफ मेडिएशन पैनल मे फाइल ऑब्जेक्शंस टू द सेंट्रल गवर्नमेंट as the case may be. ये just like appeal हो गया, मगर ये appeal नहीं बोलेंगे क्योंकि ये कोई order नहीं हुआ था. तो mediation वाले आदमी ने अगर कोई recommendation दिया जो party के interest के खिलाफ है तो वो government को जाके क्या करेगा, apply करेगा और बोलेगा कि ये mediation वाला part मुझे rule नहीं मंजूर नहीं है. Now let us move further. Settlement agreement rule number 25. Provisions are there. Now we will check it out in brief. And now the last part in your syllabus is appearances before quasi-judicial and other bodies. That when you are going to ask for remedy, common sense, you being a company secretary should appear before various quasi-judicial and
अदर बॉडी, आपको अलग अलग बॉडी के सामने जाके खड़ा होना है एंड नाउ यू हैव टू रिप्रेजेंट यूअर क्लाइंट दैट इज यूअर कंपनी. सो वॉट आर द रूल्स रिलेटेड टू सच अपीयरेंसेस. नाउ लेट अस चेक आउट द बेसिक प्रोविजन फॉर अपीयरेंसेस. आई थिंक क्वेश्चन बेस्ड ऑन अपीयरेंसेस वॉज देयर इन बोथ ऑफ द पेपर्स, आपके जून वाले और दिसंबर दोनों पेपर में ये अपीयरेंस पे एक छोटा छोटा क्वेश्चन आया है, जरा ध्यान दें. As a professionally qualified and eligible person, secretary can be authorized to act as, word आ गया, authorized representative and appear before quasi-judicial bodies such as NCLT, NCLAT, SAT, Competition Commission Tribunal and also appear before other statutory authorities and bodies like ROC, RD and Competition Commission of India. Now keep in mind, when you are talking about appearing before the court of law under legal system, आपको high court में जाना है, supreme court में जाना है, तो आपको advocate होना जरूरी है, आपको advocate all records होना जरूरी है. तो company secretary directly वहाँ पे जाके काम नहीं करेगा, but he may appear before quasi judicial body. तो quasi judicial body से कौन कौन सोन से है? NCLT, NCLAT, SAT, CCI, ROC, RD वगैरह वगैरह. So as a company secretary, we can appear before these bodies. Now appearances before NCLT. एक छोटा सा नजर मारेंगे. Can CS appear in ITAT? ये अलग अलग जगह पे है. ये body जहाँ पे specifically बोलते हैं कि ये type के लोग चाहिए, वहाँ पे ही हमें जाना है. ठीक है. So as per rule 26 of NCLT rules, a person authorizing in writing by the party to present the case may appear before the tribunal and represent such party. Performance in say authorized representative means what? A person who has authorized in writing. So suppose you are acting on behalf of company, which is an artificial person. आपके हाथ में एक resolution होना चाहिए कि ये company ने आपको authority दी है to plead the side of companies before such authority. So 432 deals with the right to legal representation. नजर मारते हैं. Party to any proceeding or appeal before the tribunal or the appellate tribunal, as the case may be, or may either person or authorize one or more chartered accountants. अभी यहाँ पे कौन-कौन cover हुए? Chartered accountants, company secretary, and cost accountant. And the new person is what? Legal practitioner or any other person to present the case before the tribunal. So CA, CS, CWA or advocate, ये normally ये क्या होगे? NCLT के सामने जाएंगे. Okay, then. Appearance before the court, ये अभी हमने देखा है. ये कौन कौन लोग हो सकते हैं? CA, CS, cost accountant, legal practitioner और any other person. And the central government or RD or ROC or the official liquidator may authorize, नया पॉइंट आया, officer not belonging the rank of the junior time scale or company prosecutors or advocate to represent in the proceeding before NCLT. तो पहला हमने देखा कि कंपनी किन लोगों को अथॉरिटी दे सकती है और यहाँ पे हमने देखा गवर्नमेंट किसको दे सकती है. तो कंपनी अप वर्सेस गवर्नमेंट ऐसा केस होता है तो कंपनी की तरफ से आ सकता है कंपनी सेक्रेटरी और गवर्नमेंट की तरफ से आ सकता है ऑफिसर नॉट बिलो द रैंक ऑफ जूनियर टाइम स्केल और कंपनी प्रोसिक्यूटर. तो जैसा नॉर्मल कोर्ट में पब्लिक प्रोसिक्यूटर होता है वहां पे अपने पास कंपनी प्रोसिक्यूटर है या कोई एडवोकेट है जिसको गवर्नमेंट ने भेजा है अपनी साइड प्लीड करने के लिए. नाउ हु आर दीज? कॉमन सेंस है. चार्टर्ड अकाउंटेंट एज रिकॉग्नाइज्ड बाय सीए एक्ट, सीएस इंस्टीट्यूट एज रिकॉग्नाइज्ड बाय सीएस एक्ट वगैरह वगैरह, ये हमको मालूम है. सेक्शन 53S ऑफ द कॉम्पिटिशन एक्ट, ये नया पॉइंट आया. कॉम्पिटिशन एक्ट ने भी बोला है कि अलग अलग पर्सन वहां पे जाके कॉम्पिटिशन कमीशन के सामने काम कर सकते हैं लीगल रिप्रेजेंटेशन प्रीफरिंग द अपील टू द अपीलेट ट्रिब्यूनल. या हमें मालूम है वहाँ पे भी सी एस सी एस वाले लोग जा सकते हैं. सो द कंपनी सेक्रेटरी विल बी रिक्वायर्ड ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ देयर प्रैक्टिस और एम्प्लॉयमेंट टू अपीयर बिफोर वेरियस बॉडीज एंड अथॉरिटीज. तो हमें मालूम है ये जाएंगे आरबीआई के सामने, सीसीआई के सामने. दिस इज नॉट द सेम एज अपीयरिंग बिफोर क्वासी जुडिशियल अथॉरिटी. ये नया पॉइंट आ गया कि क्वासी जुडिशियल अथॉरिटी के सामने जाने के लिए रूल अलग से है और ये आरबीआई के पास जाना है तो ये वाले रूल्स उसके लिए अलग है. However, whenever they appear for before the authorities, they are the faces of the organization they represent. So they should ensure that they are well prepared वगैरह वगैरह. तो common sense है, पूरी तैयारी करके ही वहाँ पे जाना है और पूरा proper तरीके से ही वहाँ पे
काम करना है. द पॉइंट इज व्हेन यू आर अपीयरिंग इन कोर्ट ऑफ लॉ यू हैव टू फॉलो द रूल्स ऑफ कोर्ट. व्हेन यू आर अपीयरिंग फॉर एनसीएलटी तो आपको एनसीएलटी के रूल फॉलो करने हैं, और ये बाकी अथॉरिटी के पास जाते हो तो उनके रूल फॉलो करने हैं. सो यू शुड बी अवेयर ऑफ ऑल द रूल्स दैट आर एप्लीकेबल फॉर पर्टिकुलर रेगुलेटरी एजेंसीज. हर जगह पे वो काम अलग अलग हो सकता है. ये सोनाली ने लिखा है मेमोरेंडम ऑफ अपीयरेंसेस, वेरी गुड. हमें मालूम है ट्रेडिशनल एडवोकेट इज गोइंग टू अपीयर ऑन बिहाफ ऑफ यू व्हेन यू आर गोइंग टू साइन अ वकालतनामा. ये वकालतनामा होता है मींस व्हाट ऑथराइजेशन टू एडवोकेट टू अपीयर ऑन यूर बिहाफ. तो ये वकील जब जाएगा तो उसे देना होता है वकालतनामा. एंड फॉर अदर पर्सन जैसे हम सी ए सी एस सी डब्ल्यू ए तो हमें देना पड़ता है मेमोरेंडम ऑफ अपीयरेंसेस. लॉजिक वही है, वकालतनामा का ही दूसरा नाम क्या है मेमोरेंडम ऑफ अपीयरेंस, वो जमा करवा के हमें काम करना है. सो इन केस ऑफ लीगल प्रैक्टिशनर वकालतनामा इज टू बी फाइल एंड अ मेमोरेंडम ऑफ अपीयरेंस हैज टू बी एज पर द प्रिस्क्राइब फॉर्मेट वगैरह वगैरह. तो हर रूल में ये लिखा होगा कि ये क्या क्या कंटेंट होने चाहिए आपको वहाँ पे देना है. The legal practitioner proposing to file a vakalatnama or memorandum, as the case may be, in any pending case or providing before tribunal which there is already legal practitioner, naya point aaya, jahan pe already ek alag se ye case aa sakta hai paper mein, already ek dusra legal practitioner ya authorized representative tha, aur abhi uske bajaye aap ja rahe ho, you can do, shall do so only with the written consent of the legal practitioner or authorized representative on record. Ye naya point hai. आराम से समझो. सपोज कंपनी हैज ऑथराइज्ड सोनाली टू अपीयर फॉर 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 कंपनीज ऑन कंपनीज बिहाफ बिफोर बिफोर अ पर्टिकुलर अथॉरिटी. कंपनी ने बोला है सोनाली को कि तू वहां पे जा और हमको रिप्रेजेंट कर, और वहां पे सोनाली के बजाय विक्रांति जा रहा है और बोल रहा है मैं ही कंपनी का वकील हूँ, मैं ही कंपनी को रिप्रेजेंट करता हूँ. इन दिस केस दिस इज ओनली अलाउड इफ इट इज allowed or consented by the earlier person on record. तो दूसरे के बजाय अगर तुम जाना चाहते हो तो पहले वाले पार्टी को क्या करना पड़ेगा, अपना रिटर्न कंसेंट देना पड़ेगा. तो अगर रिटर्न कंसेंट नहीं है तो तुम एन मौके पे ऐसे लोगों को चेंज नहीं कर सकते. एंड व्हेन सच कंसेंट इज रिफ्यूज द परमिशन ऑफ द ट्रिब्यूनल आफ्टर रिवोकेशन ऑफ वकालतनामा ऑन एन एप्लीकेशन फाइल्ड ऑन दिस बिहाफ एंड शैल रिसीव कंसिडरेड ओनली आफ्टर द सर्विस ऑफ सच एप्लीकेशन ऑफ काउंसिल ऑलरेडी ऑन रिकॉर्ड. ये भी ठीक है, अगर सोनाली को निकाल दिया है कंपनी ने और विक्रांत को अपॉइंट किया है तो विक्रांत की जिम्मेदारी है कि पहले वो सोनाली का नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट टाइप का एक वहां पे कंसेंट लिख के दे कि सोनाली बोलेगी कि मेरे बजाय विक्रांत काम करेगा तो मुझे चलेगा. अगर सोनाली ऐसा लिख के नहीं दे रही है ना, इन दैट केस यू हैव टू मेक अ सेपरेट एप्लीकेशन बिफोर द अथॉरिटी. उसको बोलना पड़ेगा अथॉरिटी को कि हम सोनाली से एनओसी मांग रहे हैं मगर वो दे नहीं रही है इसलिए ये केस अटका पड़ा है, तो आप सोनाली को ही ऑर्डर दो वगैरह वगैरह. So that is the case. So when you are going to appear, either you have to file the vakalatnama or the memorandum of appearances. And if that particular authorized person is now changed, now you have to get the consent of what the earlier person. So the legal practitioner or the authorized representative case may be who has tendered the advice in connection of the institution of any case in any other proceeding before the tribunal with any such matter or during the progress of suit shall not appear in such a case, other matter arising therefrom or connected for any person whose interest is opposed. ये भी एक क्लासिक एडवोकेसी का ये जुडिशियल प्रिंसिपल है कि केस चल रहा था विक्रांत इंडस्ट्रीज वर्सेस सेबी, और विक्रांत इंडस्ट्रीज ने विक्रांत को ऑथोराइज किया है कि तू जाके क्या कर हमारी साइड दे. तो विक्रांत ने जाके पहले विक्रांत इंडस्ट्रीज की साइड प्लीड की है और बाद में अपनी साइड चेंज करके वो सेबी का ही एडवोकेट बनता है. वो कॉमन सेंस है, ऐसा करना अलाउ नहीं है. तो अगर एक केस में आप विक्रांत के अगर वकील बने हो तो वही टाइम पे आप आगे जाके सेबी के फिर से वकील नहीं बन सकते. सो दिस कैन बी देयर एज अ पार्ट ऑफ केस कि एडवोकेट पहले एक तरफ से लड़ रहा है और बाद में अभी वो दूसरे तरफ से आ रहा है. द पार्टी हु हैज एंगेज इन लीगल प्रैक्टिस रिप्रेजेंटेटिव टू अपीयर बिफोर हिम द ट्रिब्यूनल मे बी रिस्ट्रिक्टेड बाय द ट्रिब्यूनल इन मेकिंग प्रेजेंटेशन. ये हमने देखा है. The presenting before the official such as ROC, RD, representative has advised to fill the visitor's register. ये भी एक normal है कि जहाँ पे हम जाते हैं तो वहाँ पे एक visitor's register होता है, वहाँ पे हमें जाके sign करनी है that we are appearing for particular client. इसको कोई time limit भी है ना disqualification की,
डिस्कॉशन नहीं, तुम उसी केस में दूसरी जगह पे नहीं जा सकते, ये एक जनरल रूल है. नाउ दिस इज टिपिकल केस, आई थिंक दिस वाज देयर इन योर पेपर, द सिंपल मोस्ट क्वेश्चन दैट व्हाट शुड बी द ड्रेस कोड ऑफ द प्रोफेशनल. सो इफ यू आर अ प्रोफेशनल एंड यू आर गोइंग टू अपीयर बिफोर द अथॉरिटी, यू हैव टू फॉलो प्रॉपर ड्रेस कोड. द काउंसिल ऑफ ICSI हैज अप्रूव्ड फॉलोड गाइडलाइंस. यहाँ पे बोला गया है जुडिशियल क्वासी जुडिशियल अथॉरिटी के सामने अगर आप जाते हो, जैसे NCLT NCLT हो, देर इज अ ड्रेस कोड फॉर मेल मेंबर्स एंड देर इज अ ड्रेस कोड फॉर फीमेल मेंबर्स. मेल मेंबर को बोला है नेवी ब्लू सूट कोट एंड ट्राउजर विद CS लोगो एंड इंसाइनिया, और नेवी ब्लू ब्लेजर विद अ सोबर कलर ट्राउजर. तो सूट डाल के जाओ, ब्लेजर डाल के जाओ, नॉर्मल ऐसा जॉली LLB टाइप का अंदर जाना नहीं है. एंड सेकेंड नेक टाई शुड बी देयर एंड वाइट फुल स्लीव शर्ट शुड बी देयर and former black leather shoe should be there. So this is the dress code. You have to follow this dress code because the institute has recommended the same. For female members, navy blue corporate suit, coat and trousers could be with the necktie or insignia, wagara wagara, sari aur wo sober color ki honi chahiye and a sober footwear and so. So these are the simple things, but you should remember that all kinds of such things are already mentioned in the code itself. तो ये एक्ट में ये प्रॉपर तरीके से पूरा दिया है कि आपको क्या क्या फॉलो करना है. सो दिस इज द स्टोरी ऑफ टॉपिक नंबर 4. ओके सॉरी टॉपिक नंबर 5. तो यहाँ पे हमने टॉपिक नंबर 5 देख लिया. हियर वी हैव डिस्कस्ड द बेसिक कंपाउंडिंग प्रोविजंस अंडर कंपनी लॉ, कंपाउंडिंग प्रोविजंस अंडर फेमा एंड द टिपिकल प्रोविजंस ऑफ व्हाट सिक्योरिटीज लॉ. सिक्योरिटी लॉ की भी लंबी स्टोरी हमने देखी, जिसमें अलग अलग हमने कंसेंट ऑर्डर की बात की, सेटलमेंट प्रोसीजर, कंपाउंडिंग देखा. Then we have seen the mediation and conciliation. And lastly, ये भी हमने देखा.